तारें लंबी है डगर, ना है हम राही ना है हम सफर। हौसलों के दम पर जिंदगी की राहों में तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल, तू बढ़ता चल। काले नकाब में है मुश्किलें ये जितनी भी, आईना जुनून का इनको दिखाना है। कालिख बिछी है जो मंजिलों की राहों में, कदमों से अपने अब इनको मिटाना है। पिंजरे को तोड़कर पंख खोलकर भर ले एक उड़ान, ख्वाहिशों का ऐसा रंग तू घोल दे जिसके रंग में रंग जाए ये दुनिया। करके बुलंद इन हौसलों को हासिल कर अपना मकाम, तेरी जीत के आगे झुक जाए दुनिया। रुकना नहीं है अब तुझको हासिल होगा। अम्मा बाद फाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इट इज एब्सोल्यूट ऑनर टू वेलकम अवर चीफ गेस्ट ऑफ टुडेज़ प्रोग्राम मिस्टर इरशाद अली सैयद, हु इज जनरल मैनेजर, एक्स जनरल मैनेजर ऑफ रिलायंस एंड सेक्रेटरी ऑफ मिर्जापुर मोटीगुरस कस्साब एजुकेशन सोसाइटी, जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ मिर्जापुर मोटीगुरस कस्साब एजुकेशन सोसाइटी अब्दुल रहमान साहेब, अवर बिलोड प्रिंसिपल मिस्टर हारून सर एंड प्रिंसिपल ऑफ प्राइमरी स्कूल मिसेस सीमा मैम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आई वेलकम अवर टुडेज मेन ऑडियंस विच इज पेरेंट्स, अवर रिस्पेक्टेड पेरेंट्स एंड अवर हार्ड वर्किंग एंड एम्बिशियस स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10 एंड क्लास 12। कुछ ना कुछ तुम जरूर करो, कुछ ना करना बड़ी खराबी है, कुछ ना कुछ तुम जरूर करो, कुछ ना करना बड़ी खराबी है, कामयाबी और कोई चीज़ नहीं है, काम करना ही कामयाबी है। तो आज आपणे धोरण 10 અને ધોરણ 12 ના વિદ્યાર્થીઓ માટે કારકિર્દી માર્ગદર્શન માટે આપણે ભેગા થયા છે। હવે કારકિર્દી માર્ગદર્શન એ વિદ્યાર્થીના જીવનનું ખૂબ જ અગત્યનું પાસું છે, કારણ કે કારકિર્દીની પસંદગી ફક્ત નોકરી મેળવવા માટે જ નથી, તે વિદ્યાર્થીમાં રહેલો જુસ્સો, એની જે પેશન જે છે, એનું જે ધ્યેય, એનું જે એમ છે અને એની નિર્ણય શક્તિ, એ પણ એને શોધવાની છે, તો જ એ આગળ જઈને કંઈક સારું કરી શકશે। તો કારકિર્દી માર્ગદર્શન માટે આપણે અહીં ભેગા થયા છે, જેથી આપણા ભવિષ્યના જેટલા પણ મહત્ત્વના નિર્ણયો લેવાના છે એ આપણા અનુભવી વક્તા કે જે પોતે જ ખૂબ જ સફળ છે, તો એમની સફળતાઓથી, એમના પડકારોથી આપણે શીખવાનું છે અને આપણે એના અંદરથી માર્ગદર્શન મેળવવાનું છે। એમનું માર્ગદર્શન આપણા માટે દીવાદાંડી સમાન હશે, જે આપણને ખૂબ જ ફાયદો પહોંચાડશે, કારણ કે આપણે જે કામ કરવાનું છે એ ખૂબ જ પ્રખ્યાત કહેવત છે,
ડુ વોટ યુ લવ ઓર લવ વોટ યુ ડુ, એનો અર્થ થાય છે કે તમે જે તમને જે ગમતું હોય ને એ કરો. જો એ ન કરી શકતા હોય ને તો એ કરો જે જે કરતા હોય ને એને ગમાડો. તો આપણી પાસે બે જ ઓપ્શન છે, જે ગમતું હોય એને કરવાનું અથવા એ ના કરી શકતો તો જે કરતા હોય એને ગમાડવાનું. તો અત્યારે તો આપણે ધોરણ 10 અને 12માં છે, આપણી પાસે બીજો કોઈ જ વિકલ્પ નથી. અત્યારે જે કરી રહ્યા છે ને એને ગમાડવું જ પડશે, એના વગર બીજો કોઈ વિકલ્પ છે નહીં. અને જો તમે ભવિષ્યમાં એવું કોઈ કામ કરશો જે તમને પસંદ છે, તો તમને કોઈક દિવસ એવું નહીં લાગે કે તમે કામ કરી રહ્યા છો. એ પણ એક બહુ સારી વાત છે કે ભાઈ જે આપણને ગમતું હોય ને તો આપણને એ કામ કરવાની મજા આવે. તો આપણે જેટલા વેરિયસ ફિલ્ડ્સ છે અને જેટલા પણ કારકિર્દીના આપણા માર્ગદર્શન છે, એના માટે આપણા ખૂબ જ અનુભવી વક્તા આપણને માર્ગદર્શન આપશે અને એનાથી આપણે કંઈક ને કંઈક શીખવાનું જ છે. તો ખાસ આપણે એના માટે ભેગા થયા છે. તો હું તમારો વધારે સમય ન લેતા આપણે મુખ્ય પ્રોગ્રામ તરફ આગળ વધી રહ્યા છે. તો તિલાવતે કુરાન માટે હું ધોરણ 12ના વિદ્યાર્થી મહેદુજ્જમાને આ શેર સાથે આમંત્રણ આપું છું. હે કૌલ એ ખુદા ઇરશાદ એ નબી ફરમાન ના બદલા જાયેગા, હે કૌલ એ ખુદા ઇરશાદ એ નબી ફરમાન ના બદલા જાયેગા, બદલેગા જમાના લાખ મગર, બદલેગા જમાના લાખ મગર, કુરાન ના બદલા જાયેગા, કુરાન ના બદલા જાયેગા. તો પ્લીઝ મહેદુજ્જમા આવે અને તિલાવતે કુરાન શરીફથી આપણને મુસવર કરે. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير صدق الله العظيم. કસ્સાબ એજ્યુકેશન સોસાયટીના પ્રેસિડેન્ટ મિસ્ટર મોહમ્મદ અસલમ કુરેશી સાહેબ પણ હાજર છે. હવે આપણે હમદસના અને નાઝ શરીફ તરફ આગળ વધીએ. હરેક કામ સે પહેલે હમને યે કામ કિયા, હરેક કામ સે પહેલે હમને યે કામ કિયા, ખુદા કી હમદ કી બાદ હુ કલામ કિયા, ખુદા કી હમદ કી બાદ હુ કલામ કિયા. તો હું ધોરણ 12ના વિદ્યાર્થીનીઓ શેખ અલવીરા અને તેના મિત્રોને આમંત્રણ આપું છું કે તેઓ અહીંયા આવે અને હમદ અને નાઝ શરીફ રજૂ કરે. દુઆઓ મે મેરી ખુદાયા
भटकता फिरा हूँ मैं मंजिल के खातिर जो फलदार हो कोई ऐसा शजर शान में चंद कलिमात पेश करेंगे, जरा गौर फरमाइएगा। तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा देखूं, इमामुल अंबिया देखूं, हबीबे किबरिया देखूं, इमामुल हबीबे किबरिया देखूं, वो जिनके दम कदम से सुबह होने भी रोशनी पाई, वो जिनके दम कदम से सुबह होने भी रोशनी पाई, मुनव्वर कर दिया जिसने वो रहनुमा देखूं, मुनव्वर कर दिया जिसने फजा वो रहनुमा देखूं, इमामुल अंबिया देखूं, हबीबे किबरिया देखूं, कदम बाहे मदीना से तसव्वुर में कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है जो निजाम हस्ती चला रहा है। खूबसूरत बेटा, हवे अपने मेहमान श्रीनो परिचय नो समय छे। हवे अपना त्या पधारेल मुख्य मेहमान जे मुख्य स्पीकर अथवा चीफ स्पीकर चीफ गेस्ट जेने कहीए ए एमनाथी अपने बधा ज वाकिफ छे। ऑलरेडी एमने तमारी जोड़े इंट्रोडक्शन करी दीधुं छे, तो पण एमनो एक हूँ टूंकू परिचय आपूँ। तो अपना त्या जे पधारेल मुख्य मेहमान छे एमनुं नाम छे मिस्टर इरशाद अली सैयद, के जे पोते एक्स जनरल मैनेजर ऑफ रिलायंस छे। तेमनो जन्म तमिलनाडु राज्य में चेन्नई शहर में थयो छे। तेमणे तेमनुं स्कूलिंग जे छे ये ऊटीनी अंदर सेंट पीटर्स हाई स्कूल मांथी मेळवेलुं छे। अने खास के एमने जे एमनुं जे ग्रेज्युएशन छे ये ग्रेज्युएशन छे मद्रास यूनिवर्सिटी बीएससी ऑनर्स ने हमने डिग्री मेळवली छे।
અને ત્યારબાદ એમણે પોન્ડિચેરી યુનિવર્સિટીમાંથી એમબીએની ડિગ્રી પણ મેળવેલી છે. તો આપણા જે મહેમાન છે એ ખૂબ જ ક્વોલિફાઈડ છે અને સાથે સાથે ખૂબ જ વેલ એક્સપિરિયન્સ છે. તેમને 25 વર્ષનો કોર્પોરેટનો અનુભવ છે. તેમણે 25 વર્ષ સુધી કોર્પોરેટ ફિલ્ડની અંદર કામ કર્યું છે અને 2011થી તે આપણા શહેર અમદાવાદની અંદર પણ કામ કરી રહ્યા છે. તેમણે આ 25 વર્ષના સમયગાળાની અંદર 2500થી 3000 ઇન્ટરવ્યૂઝ લીધેલા છે, જે મોટી મોટી કંપનીઓ જ રિક્રુટ કરે તે એમની અંદર જે 2500થી 3000 ઇન્ટરવ્યૂઝ લીધેલા છે એનાથી આપણને આઈડિયા આવશે કે એમને કેટલું મોટા વાસ્ટ ફિલ્ડનું નોલેજ છે. અને તેમના હાથ નીચે જે તૈયાર થયેલા વિદ્યાર્થીઓ છે તે આખા વર્લ્ડ લેવલની અંદર સારીમાં સારી પોઝિશન ઉપર છે. કોઈ સીઈઓ છે, કોઈ એમડી છે, ગવર્મેન્ટની અંદર પણ સારામાં સારી આઈએએસ, આઈપીએસ, આઈએએસ ઓફિસર આર્મીની અંદર છે, કોઈ નેવીની અંદર છે. તો એમની પાસે ખૂબ જ વિશાળ નોલેજ છે અને એનો આપણે આજે ફાયદો લેવાનો છે. સાથે સાથે અત્યારે તેઓ નિરમા યુનિવર્સિટીની અંદર આસિસ્ટન્ટ પ્રોફેસર છે એમબીએના વિદ્યાર્થીઓ માટે, અને ગવર્મેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયાની અંદર એક મિનિસ્ટર ઓફ એજ્યુકેશન છે એના પણ સલાહકાર છે. તો આટલા મોંઘેરા મહેમાન આપણી વચ્ચે છે, એમનું સ્વાગત આપણે જોરદાર તાલીઓથી કરીએ. મિસ્ટર ઇરશાદ અલી સૈયદ, થેન્ક યુ ફોર ગ્રેસિંગ અસ વિથ યોર પ્રેઝન્સ સર. થેન્ક યુ એન્ડ વોર્મ વેલકમ વન્સ અગેન ટુ અવર સ્કૂલ. ઓન બિહાફ ઓફ ઓરિએન્ટલ હાઈ સ્કૂલ આઈ વેલકમ યુ વન્સ અગેન સર. થેન્ક યુ. હમણાં માટે એક જ વાત કહીશ, કામ કરો એસા કે એક પહેચાન બન જાય, કામ કરો એસા કે એક પહેચાન બન જાય, હર કદમ એસા ચલો કે નિશાન બન જાય, હર કદમ એસા ચલો કે નિશાન બન જાય. યહાં જિંદગી તો હર કોઈ જીતા હૈ, યહાં જિંદગી તો હર કોઈ જીતા હૈ, જિંદગી જીઓ કે એક મિસાલ બન જાય, જિંદગી જીઓ તો એક મિસાલ બન જાય. હવે એમના શબ્દોથી સ્વાગત પછી એમનો સમય છે, હવે આપણે એમનો ફુલહાર કરીશું. તો હું સૌ પ્રથમ મિર્ઝાપુર મોટી કુરેશ કસાબ એજ્યુકેશન સોસાયટીના આપણા પ્રેસ્ટિજિયસ પ્રેસિડેન્ટ મિસ્ટર અસલમભાઈ કુરેશી સાહેબને વિનંતી કરીશ કે તેઓ આપણા જે વાઇસ પ્રેસિડેન્ટ છે મિસ્ટર સજ્જાદ હુસેન કુરેશી સાહેબ, એમને વિનંતી કરીશ કે તેઓ અહીં આવે અને આપણા મોંઘેરા મહેમાનનું ફૂલો આપીને સ્વાગત કરે. થેન્ક યુ સજ્જાદ સર. હવે ઓરિએન્ટલ હાઈ સ્કૂલ વતી આપણા જે એડમાયરેબલ પ્રિન્સિપલ છે એ મિસ્ટર હારૂન અલ રશીદ વડદરિયા સાહેબને હું વિનંતી કરીશ કે તેઓ આપણા મોંઘેરા મહેમાન મિસ્ટર ઇરશાદ અલી સૈયદનું ફૂલો આપીને એમનું સ્વાગત કરે. હવે ઓરિએન્ટલ પ્રાથમિક શાળા વતી હું આપણા ઓરિએન્ટલ પ્રાથમિક શાળાના આચાર્ય બેન મિસિસ સીમા બેનને વિનંતી કરીશ કે તેઓ આપણા મોંઘેરા મહેમાનનું બુકે આપીને એમનું સ્વાગત કરે. મિસિસ સીમા બેન, પ્લીઝ. Thank you ma'am and thank you sir, once again welcome in our Oriental High School. હવે આપણા મોંઘેરા મહેમાનને સાંભળી એના પહેલા આપણા એજ્યુકેશન ટ્રસ્ટના જોઈન્ટ સેક્રેટરી છે મિસ્ટર અબ્દુલ રહેમાન કુરેશી સાહેબ, એમને વિનંતી કરીશ કે તેઓ મંચ પર આવે અને આપણા બાળકોને આશીર્વચન આપે. મિસ્ટર અબ્દુલ રહેમાન કુરેશી સર, સ્ટેજ પર બિરાજમાન इस प्रोग्राम के हमारे मुख्य मेहमान जनाब इरशाद अली सैयद साहब, कुरेश एजुकेशन ट्रस्ट की आन बान और शान ऐसे हमारे प्रेसिडेंट असलम भाई काबुलवाला और हमारे ट्रस्टी हजरत ओरिएंटल हाई स्कूल के आचार्य सम्माननीय प्रिंसिपल हारून वडरिया साहब, प्राथमिक शाला के आचार्य श्री मैडम सीमा बहन, अस्सलामु अलैकुम. આજ ઇરશાદ ભાઈ
मुख्य मेहमान हमारे आपको बहुत कुछ गाइडेंस देंगे। इसके पहले मैं धोरण 10 और 12 की जो एग्ज़ाम है बोर्ड की, उसके बारे में दो चार बातें बोलना चाहूँगा। ओरिएंटल हाई स्कूल के धोरण 10 और 12 की परीक्षा देने वाले विद्यार्थी, आपसे मेरा ये सजेशन है, मेरी अपील है कि आप जो बहुत कम समय में परीक्षा शुरू होने वाली है उसके मुताल्लिक ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें। मेरी तमाम परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों से गुजारिश है कि पूरी तैयारी करें, आपके पास समय बहुत कम है। आप इस समय ऐसे स्टेज पर हैं कि खोने के लिए आपके पास बहुत कुछ है लेकिन पाने के लिए बहुत कम है। अगर आपको पाना है तो मेहनत ज़्यादा करनी है, इतनी मेहनत के जितना आपकी आपने सोची भी नहीं होगी। आपके पास वक्त बिल्कुल नहीं है तो अपना वक्त ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी में लगाएं और आगे बढ़ने के लिए। ये धोरण 10 और 12 का बोर्ड एक सीढ़ी होती है, उस सीढ़ी को पूरी तैयारी के साथ आगे बढ़ाए। ये परीक्षा बहुत महत्वपूर्ण है, अगर आपके कुछ भी बनना है तो ये सीढ़ी पहले चढ़नी ही है, क्योंकि शिक्षा का सही उपयोग अपने को बहुत आगे ले जाता है। समय के पास इतना समय नहीं होता कि वो आपको दोबारा समय दे। शिक्षा किसी भी तरह ग्रहण की जाती है वो कामयाबी होता है और अपना मुकद्दर बन जाता है। शिक्षा से घबराकर अपने लक को कभी न छोड़ना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। इतना शिक्षा खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे। इसके मुताबिक मैं दो तीन शेर भी बोलूँगा, शिक्षा के मुताबिक दो तीन शेर बोलूँगा। लिख दिया शिक्षा को पाने में, उसे भला कौन रोकेगा। डूब गया जो शिक्षा की गहराई में, डूब गया जो शिक्षा की गहराई में वही कामयाब है। अस्सलामुअलैकुम, मुझे बोलने का इतना मौका दिया, आपको इरशाद भाई सैयद साहब को बहुत कुछ सुनना है, मुझे इतना कम बोलने का जो मौका दिया इतना, उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ आपका। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सर। रहमान साहेब ना वक्तव्य ने हूँ टूंक में एटलू ज कहीश के एमणे कीधुँ के बहु ज ओछो समय छे तमारी पासे अत्यारे धोरण 10 अने 12 ना विद्यार्थियों माटे। हवे खास के आपणे जे रीते क्रिकेट मैचनी अंदर डेट ओवर चाले छे ने, तो अत्यारे आपणे हरेक बॉल ऊपर चौको ने सिक्सर मारवानो प्रयत्न करे छे खेलाड़ीओ, तो अत्यारे आपणी पासे 10-15 दिवस ज छे, तो आपणे पण हरेक हरेक मिनिटनी अंदर सारामां सारी रीते अभ्यास करवानो छे अने आपणे आगळ वधवानो छे। हवे जे जेना माटे आपणे भेगा थया छे, आपणा कार्यक्रमनो मुख्य हार्ट जे छे ए आपणा मुख्य मेहमान श्री ने सांभळवानो। मुख्य मेहमान श्री ने माटे हूँ एम ज कहेवा मांगीश के ते एक उत्तम मार्गदर्शक छे। साचू मार्गदर्शन ए ज आपी सके कि जेणे कंईक जाण्युं छे, अनुभव्युं छे अने हासिल कर्युं छे। तो एवा ज आपणा जे मोंगेरा मेहमान छे मिस्टर इरशाद अली सैयद साहेब, के तेओ आपणा बाळको माटे मार्ग कारकिर्दીનું જે માર્ગદર્શન છે એના માટે એ આપણને માર્ગદર્શન આપશે, અને તે ખૂબ જ વાસ્ટ નોલેજ ધરાવે છે, તો આપણે એમનો નોલેજનો જે છે ને આજે ખૂબ સારામાં સારી રીતે ઉપયોગ કરવાનો છે। આપણે અત્યારે એમના માટે થોડીક તૈયારી ચાલી રહી છે સ્ટેજ ઉપર, તો એ પૂરી થતાં જ આપણે એમને માઇક આપીશું। હુ ઇઝ ધ 10th ટોપર એઝ ઓફ ટુડે? All the best, do well.
टेंथ टॉपर, दोनों लड़कियां, एक लड़का भी है, बुला लो, ऑल द बेस्ट, डू वेल, थैंक यू, डू वेल। हम सब मिले हैं इससे पहले, मिले कब मिले? अक्टूबर, अक्टूबर मिले, अगस्त, अक्टूबर में मिले, तो उस टाइम पे हमने कुछ वादा किया था कि हम लोग सब स्कूल के तरफ से बहुत सारे प्रोग्राम्स अरेंज किया है, ठीक है, उसमें करियर गाइडेंस भी था, पेरेंटिंग था, करियर प्लानिंग था, कम्युनिकेशन था, एम्प्लॉयबिलिटी था, बहुत सारे चीज़ें थे। लेकिन अफसोस की ये बात है कि स्कूल की तरफ से बहुत सारे कम्युनिकेशन पेरेंट्स को गए, पेरेंट्स ने इंटरेस्ट नहीं लिया। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, अब एग्ज़ाम आ गया तो अब लग रहा है एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करें, आगे क्या प्रोफेशंस में गए। एनीवे, इट्स बेटर समथिंग देन नथिंग करके कहावत है, कुछ भी ना करने से थोड़ा सा कुछ कर ले, उससे थोड़ा बहुत आगे बढ़ने की क्षमता मिलती है। अब ये प्रोग्राम जो है बहुत शॉर्ट टाइम है हमारे पास, 12:30 तक का आपका टाइम है, इसको दो डिवीज़न में डिवाइड करेंगे, थोड़ा बहुत टाइम 15-20 मिनट एग्ज़ाम्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम्स 11 मार्च को है, राइट? अभी कितने दिन बाकी है? अच्छा, आप में से कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको लगता है कि मैं 80% लाऊंगा? ओके, क्यों लगता है आपको 80% से ज़्यादा लाएंगे? गोल है मेरा 80% से ज़्यादा लाने का। गोल है, ओके, एम्बिशन है, विजन है आपको 80% से ज़्यादा लाऊंगा। और अभी कितना परसेंटेज है आपका? 70, वेरी गुड। 70 से 80 मूव करना इस वेरी इजी। अगर ये लड़का बोलता था कि अगर मैं 50% में हूँ तो मैं टफ है, हो भी सकता है 50 से 80 में जा सकते हैं, लेकिन 70 से 80 मूव होना अच्छा है। तो ऐसा क्या करते हैं आप कि आप 70% लाते हो? अच्छा, आपके कोई पेरेंट्स हैं यहाँ पे? हाँ, मेरी मम्मी है यहाँ। मम्मी के पास माइक दो। वालेकुम सलाम। आपको क्यों लगता है कि आपका बेटा 80% ला सकता है? आपको लगता है पहले बार? आर यू कॉन्फिडेंट? यस। व्हाई? क्योंकि इनके सर टीचर बहुत मेहनत कर रहे हैं और लड़का भी अभी मेहनत अच्छी कर रहा है। किस तरह मेहनत, मतलब क्या? उसका एक रूटीन, डे का एक शेड्यूल बताओ। वैसे तो जो होता है वही है, अभी थोड़ी मेहनत ज्यादा कर रहा है पहले से। कैसा मेहनत करना, मतलब कैसा? एक दिन में वो क्या क्या करता है वो बताइए आप। एक दिन को कैसा वो डिवाइड करके कैसा पढ़ाई करता है और किस तरह का उसका मेहनत है? तो जो नॉर्मल स्टूडेंट का होता है वैसा इसका स्केड्यूल है। अच्छा। स्कूल और ट्यूशन और घर पे आके होमवर्क करना और ऐसा सब। ओके, अब एग्ज़ाम के लिए स्पेशल क्या तैयारी कर रहा है वो? एग्ज़ाम के लिए नाइट में भी थोड़ा यानी ज़्यादा वर्क करता है, होमवर्क पर भी ज़्यादा ध्यान देता है और सफिक सर और ये सब भी बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं इस पर। हमारा एजुकेशन वैसे भी बहुत अच्छा है, ओरिएंटल हाई स्कूल का, मैं भी यहाँ पे ही पढ़ी हूँ हारून सर के पास। माँ और बेटा एक ही स्कूल में पढ़ना एक बहुत बड़ी बात है जी। एक माँ, एक रोल मॉडल। ओके, नेक्स्ट स्टूडेंट के पास दो ना मैं कुछ। आपका कितना परसेंटेज का उम्मीद है? 80? 80, 90, 90. 90, ओ वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। आप 12th में हो, कॉमर्स, राइट? यहाँ कॉमर्स की है ना, ओनली कॉमर्स, ओके, राइट। अच्छा, और अब क्या है आपका फिलहाल? क्योंकि हमेशा हमारा जो बेंचमार्किंग है ना,
टारगेट अब हम जो लेवल पे हैं उसी से नेक्स्ट लेवल के लिए टारगेट करना है, प्लानिंग उस तरह करना है। अब मेरे पास साइकिल है तो मैं एरोप्लेन लेने का कैसा प्लान करूं? अब मेरे पास साइकिल है, साइकिल में भी प्रॉब्लम्स है, तो क्यों बेटा आप अभी पर करंट परसेंटेज क्या है आपका? 85, वेरी गुड, एक्सेलेंट। और आप क्या करते हैं, किस तरह आपका स्केड्यूल होता है, पढ़ाई किस तरह करते हैं, रिवीजन कैसा करते हैं? स्कूल से जाता हूँ तो ट्यूशन होता है पहले, ओके, 3 से 4 क्लास ट्यूशन, फिर आता हूँ थोड़ी देर फ़ोन लेता हूँ। क्या करते हो? फ़ोन यूज़ करता हूँ। फ़ोन यूज़ करते हो, ओके। उसके बाद खाने बैठता हूँ, नहीं फिर रात तक पढ़ता हूँ। वेरी गुड, वेरी गुड। अब एग्ज़ाम के लिए क्या स्पेशल तैयारी होता है? फोन यूज़ बंद कर देता हूँ। फोन यूज़ कर, वेरी गुड, एक्सेलेंट। ओके, अब कितने दिन है एग्ज़ाम के लिए? 20। वो सबसे बड़ा चैलेंज है रमज़ान, एग्जैक्टली जिस दिन शुरू हो रहा है उस दिन एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, राइट? रोज़ा भी रखना है, तरावी भी पढ़ना है, इबादत भी करना है और रात में घूमना भी है। रमज़ान यानी अपने एरिया में शैतान का मतलब बंदिश हो जाता है अल्लाह के तरफ से, लेकिन हम बिल्कुल बिंदास हो जाते हैं। पूरी रात घूमना, खाना, फिरना, फिर सुबह में सहरी के टाइम पे आके खा के सो जाना, फिर उसके बाद उठना असर में, राइट? तो ये सबसे बड़ा चैलेंजिंग वक्त है। मैं जो लाइफ में ये शॉर्ट टर्म में किस तरह प्लानिंग करता था वो आपको बताना चाहता हूँ, 5-10 मिनट शॉर्ट टर्म, क्योंकि मैं भी दिसंबर तक मेरे स्कूल वालों ने मुझे कम्प्लीटली, मैं हॉकी प्लेयर था स्टेट लेवल, इंटर स्टेट, रूरल स्टेट, रूरल डिस्ट्रिक्ट, ऐसे मैचेस में ले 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 जाके पूरा साल मेरा स्पोर्ट्स एंड गेम्स में चले जाता था, बाकी चीज़ों में चले जाता था। और दिसंबर प्रिसाइसली जो आता है तब मैं फ्री होता हूँ। उस टाइम पे मार्च में बोर्ड एग्ज़ाम्स होते थे, 10th का मार्च में होता था, 12th का 1 महीने बाद होता था। तो मैं क्या करता था, क्योंकि मेरा ही एग्जाम्पल बताऊं कि बेस्ट प्रैक्टिसेस के लिए, ताकि आप उसमें से थोड़ा बहुत टेक होम टेक अवे करें, कि उसमें से थोड़ा प्रैक्टिस करें आप लोग। अब लास्ट मोमेंट है, ये लास्ट स्पेल इनिंग्स में जो होता है नहीं, लास्ट ओवर, लास्ट ओवर में आ गए आप लोग, तो ये लास्ट ओवर में आपको जितने रन बनाना है बना के आपको विन करना है। अब कितने लोगों को ऐसा लगता है कि मैं 50% ही लाऊंगा, लाऊंगी 50? अच्छा 50 के नीचे भी हैं, 40 कोई है? देखो बिंदास हो जाओ, क्योंकि पास होने से या फेल होने से ज़िंदगी रोक नहीं सकता है कोई भी, ज़िंदगी चलती रहेगी, ज़िंदगी चलती रहेगी। अल्लाह ने एक दरवाज़ा बंद करता है तो उसके बाद 100 दरवाज़े खोलता है, ये उम्मीद हमेशा लेके चलो। हो सकता है आपके सिचुएशन के वजह से, आपके फैमिली के वजह से, आपके एनवायरनमेंट के वजह से, मैंने बताया पिछले बार आपके सेमिनार में कि आपका आसपास का माहौल आज के तारीख में अपने इलाकों में कितना स्टूडेंट्स को डिस्टर्ब कर रहा है, आपको पूरा मैंने रिसर्च करके बताया था, राइट? अपने फैमिली बहुत कॉम्पैक्ट है, जंक है, पढ़ने के लिए जगह नहीं है, बैठने के लिए जगह नहीं है, माहौल शांत नहीं है, पढ़ाई के लिए माहौल शांत होना ज़रूरी है। माँ बाप झगड़ रहे हैं, मम्मी ने टीवी सीरियल 12 बजे तक देखते हैं,
पप्पा आते हैं तो कौन बनेगा करोड़पति देखते हैं और बिग बॉस देखते हैं, और नीचे घर से नीचे जाओगे तो सब ऑटो में टू व्हीलरों में लड़के बैठे रहते हैं, मोबाइल में गेम खेलते हैं, डिस्ट्रैक्शन बहुत है। अब हमारे समाज में पहले जैसा नहीं था, जब मैं स्कूल कॉलेज पढ़ता था तब डिस्ट्रैक्शन कम था। हमारा डिस्ट्रैक्शन यही था कि स्कूल की तरफ से हम लोग को ले जाते थे गेम्स में, उसमें सब पार्टिसिपेशन कराते थे, बाकी फ्रेंडशिप में और दोस्ती में इतना बड़ा डिस्ट्रैक्शन नहीं था। आज के तारीख में मोबाइल फ़ोन सबसे बड़ा शैतान है आप लोगों के लाइफ में, है कि नहीं? ओके, अब ये शॉर्ट टर्म है, इसमें आपको क्या करना है, क्विकली आप लोग जो भी पढ़ाई किया है, जो भी प्रिपरेशन अभी किया है, वहां तक रिविजन करना शुरू कर दो। नया कुछ पढ़ने का, उसमें टाइम ज्यादा स्पेंड करने का टाइम वेस्ट मत करो, क्योंकि नई चीज सीखने का अभी टाइम नहीं है। जो भी आपने पढ़ा है, जहां तक भी आपने लेसन्स क्लियर किया है, अगर क्लियर ही नहीं किया है तो भी एक तरीका है। रीसेंट 2-3 साल में जो भी बोर्ड एग्जाम हुआ उसका क्वेश्चन पेपर्स लेके आओ। तुरंत आपको ये काम करना है, आपके पेरेंट्स आपके टीचर्स को बोलेंगे तो आपको मिल जाएगा पिछले 2 या 3 साल के क्वेश्चन पेपर्स लेके आओ। उसमें से रिपीटेड क्वेश्चन कौन से आए उस सबका लिस्ट बनाओ, सब्जेक्ट वाइज। इंग्लिश में पिछले 3 साल में बार बार कौन सा सवाल पूछा गया है उसका एक लिस्ट बनाओ, हर सब्जेक्ट का एक लिस्ट बनाओ, कौन सा क्वेश्चन, उसी में से 99% क्वेश्चन आएंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है, ये मेरा तजुर्बा है। हर एग्जाम में अगर लास्ट 3 साल का या 5 साल का आपका क्वेश्चंस मिल जाते हैं, आज की तारीख में बुक स्टोर्स में मिलते हैं, क्वेश्चन बैंक्स हैं, नेट में अवेलेबल है, उसको प्रिंट आउट निकालो फटाफट, रिपीटेड बार बार कौन से क्वेश्चंस पूछे हैं उसका लिस्ट बना लो, उसकी तैयारी करना शुरू कर दो। अब तैयारी कैसा करना है, पहला चीज आप लोगों को सबको अब आज के तारीख में घर जाके आपके दोस्तों से, आपके माँ बाप से, आपके रिलेटिव से सबको ये बता देना होगा कि अगले 25 दिन, एग्जाम कितने दिन चलता है, 15 दिन, 20 और 15 और 35 दिन के लिए मुझे प्लीज डिस्टर्ब मत करो। दुनियावी लाइफ से थोड़ा आपको अलग होना पड़ेगा। दोस्तों को डिक्लेयर करो जाके, अगर वो बोलता है मैं दोस्ती तेरे साथ कट हो जाएगी, नो प्रॉब्लम, दोस्त गया भाड़ में, क्योंकि वो कल दोस्त आके आपको आपके बीवी बच्चों को खाना खिलाने वाला नहीं है, राइट? अब जाके आपके दोस्तों सहेलियों लड़कियां हैं, लड़कियों की भी बहुत दोस्ती होती है, चालू ने चालू रहते हैं, राइट? तो आज जाके डिक्लेयर करो कि मैं नेक्स्ट 35 डेज आई एम नॉट अवेलेबल। किसी के लिए भी माँ बाप प्लीज, शादियों में, फंक्शनों में, बाहर घूमने, आटा मारने, कांकरिया में, 30 दिन के लिए भूल जाओ, उन लोग को डिस्टर्ब मत करो, क्योंकि एक दिन डिस्ट्रैक्शन जो होता है वो उसका असर 3 दिन होता है, वो 3 दिन वो 50% ही पढ़ाई में ध्यान दे सकता है, ये साइंस है। इसलिए आप लोग सब आज जाके डिक्लेरेशन करो कि दोस्तों से सबसे बोलो यार अगले 35 दिन मैं मेरे पढ़ाई में फोकस करने वाला हूँ, इसलिए मुझे डिस्टर्ब मत करना, अपने आप को अलूफ कर दो। आप जो इंडिया के टॉप एकेडमीज हैं, IAS के, IPS के, IFS के, IIT के, जहां भी आप जाके देखोगे तैयारी करने वाले सब लड़के गंजे मिलेंगे,
गंजे, क्योंकि वो लोग ये चाहते हैं कि बाल सजाने के लिए भी वो लोग टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। लड़कियों के लिए नहीं बोल रहा हूं मैं, ठीक है, लड़कों के लिए, क्योंकि स्टाइल मारने मिरर के सामने जाके खड़ा हो जाएगा, करेगा ये ठीक नहीं वो ठीक नहीं ऐसा ऐसा करेगा। आज तो कुछ बहुत सारे चीज़ें कर लेते हैं लड़के, यहाँ पे लाइन मार लेते हैं यहाँ पे। अब ये सब चीज़ों को थोड़ा हो सकता है तो अच्छा सा पुलिस कॉप कट मार लो, क्रू कट बोलते हैं उसको, सैलून में जाओ बार-बार पास जाओ उसको बोलो कॉप कट मार दो, एकदम 1-2 या 0 में मार लो, ताकि आपको एकदम रिलैक्सेशन फील होएगा। बाल जैसा नहीं होता है उतना आपको पढ़ने में एकदम फ्री माइंड, सोने में जब भी आप लोग थोड़ा बहुत फ्री होते हैं तो थोड़ा बहुत सर पे भी ऐसा पानी वीनी घुमा के भी पहुंच सकते हैं, राइट। तो अब आप लोग सबको मॉन्क, संत जो होता है ना, मॉन्क सूफी फकीर, वो बनना पड़ेगा अगले 35 दिन, राइट। तो ये सिविल सर्विस एकेडमी का बोलने का ये मतलब ये था कि वो लोग बाल का कंघी करने में भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इसलिए वो लोग 25 लाख में से 1000 लोग सेलेक्ट होते हैं। कंपटीशन 25 लाख लोगों का है, उसमें से 1000 लोग सेलेक्ट होते हैं। कंपटीशन बहुत डीप है, बहुत डेंस है, इसके लिए वो लोग 18 घंटे पढ़ते हैं, राइट। तो जाके दोस्तों से डिक्लेयर कर दो कि अब दूसरा एक माहौल बना लो, टाइम टेबल बना लो, पहले क्वेश्चन पेपर्स कलेक्ट कर लिया 3 साल का, उसमें से रिपीटेड क्वेश्चंस लिख लो हर सब्जेक्ट का, उसी पे फोकस करो, उसी पे फोकस करो। सबसे बेस्ट तरीका है पेपर ले लो, जो डमी पेपर आता है, सस्ता पेपर आता है, वो लेके अपने टेबल में जहां भी आप पढ़ाई करते हो रख लो, जो सवाल की जवाब नहीं आता है आपको उसको 10 बार लिखो, देख के लिखो, 2 बार, तीसरे बार देख के लिखो, चौथे बार देख के लिखो, 5-6 बार अपने आप आ जाएगा। एक बार लिखना 10 बार पढ़ने का बराबर है। कितने बार? राइटिंग 1 टाइम्स इज इक्वेलेंट टू रीडिंग 10 टाइम्स। जो टफेस्ट क्वेश्चन है सैंपल क्वेश्चन पेपर में से, उसको लिख लिख के देखो, पेपर खत्म कर दो। दूसरा, अब पढ़ने बैठते हो, चैप्टर उठाते हो, अपने आप पे एक मोटिवेशन लाओ, आज तो ये सब्जेक्ट का ऐसी की तैसी कर दूंगा, यस इट हेल्प्स, आज तो ये क्वेश्चन को तो बायहार्ट करके ही रहूंगा। ऐसा अपने आप को अग्रेसिवली चैलेंज करो, आज तो इसको पढ़े बगैर नहीं उठूंगा, 10 बार लिखे बगैर आज खाने नहीं जाऊंगा, राइट। तो अपने आप को चैलेंज करो, जब आप सक्सेसफुली वो क्वेश्चन का आंसर अपने आप लिखना और जानना अपने आप आपको माइंड में सेट हो जाता है तो सेलिब्रेट करो। चैलेंजिंग और सेलिब्रेशन का साइकोलॉजी क्या है मालूम है? जब आप सेलिब्रेट करोगे वो आपके माइंड से जाएगा ही नहीं। सेलिब्रेट मतलब क्या है? ऐसा चिल्लाओ बहुत, आसपास वाले सब कुछ सोचे क्या हो गया, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत अपने आप को अप्रिशिएट करो, एक टॉफी खा लो, ठीक है, और अपने आप में बोलो, देखो मैंने कर दिखाया, आई हैव डन इट। क्रिकेट प्लेयर्स क्या करते हैं? विकेट करते थे, सेंचुरी मारते हैं तो क्या करते हैं? ऐसा नहीं करते हैं। देखा है, वो सेलिब्रेशन है, क्योंकि वो अपने आप को मोटिवेटेड रखोगे तो उतना बड़ा मैच में इतने लाख ऑडियंस के सामने प्रेशर में अपने आप को कंसिस्टेंट रखने के लिए सेलिब्रेट करना पड़ता है। तो आप भी जब क्वेश्चन का आंसर बाय हार्ट हो गया, सीख लिए, तो उठ के एक बार चेयर अप करो अपने आप को,
बाल को ऐसा ऐसा करो, फ्रेश हो जाओ, पानी पियो, टॉफी रखो, टॉफी खाओ, राइट? सो पॉइंट नंबर वन क्या करना है, क्वेश्चन पेपर्स कलेक्ट करना है, उसका रिपीटेड क्वेश्चंस का लिस्ट बना लेना है, उसकी तैयारी करना है, उसके बाद आइसोलेट हो जाना है, दोस्तों को डिक्लेयर कर देना है कि मैं आइंदा आप लोगों को बहुत ज़्यादा नहीं मिलूँगा। हाय हेलो होता है मस्जिद जाते आते समय, स्कूल जाते आते समय हाय हेलो होता है तो ठीक है, बस दैट्स ऑल, उससे ज़्यादा नहीं है। अब अगर आप सोचते हो कि मेरा दोस्त को बुरा लगेगा, मेरे खाला को बुरा लगेगा, मेरे नानी को बुरा लगेगा, तो यू आर नॉट गोइंग टू सक्सीड। बुरा लगने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छी चीज़ के लिए किसी को बुरा लगता है तो यू डोंट हैव टू केयर, राइट? अब अपने आप को चैलेंज करो, पढ़ने से पहले, खत्म करने के बाद सेलिब्रेट करो। हर सेलिब्रेशन के बाद आप देखोगे अपने आप वापस पढ़ने का मूड बनेगा। अब आप 3 घंटे पढ़ने बैठते हो, कंटिन्यूस 3 घंटे पढ़ लिया, एक आधे घंटे का ब्रेक दो, रिलैक्स करो, थोड़ा चलो बाहर आओ, देखो, फिर वापस चले जाओ। अब मोबाइल फोन सबसे बड़ा डेंजर है। अब 5 घंटे में एक बार 15 मिनट मोबाइल यूज करने की आदत डालो, अगले 3 महीने, अगले 30 दिन 5 घंटे में एक बार 15 या 20 मिनट जस्ट रिलैक्स होने के लिए मोबाइल को यूज करो। मुझे पता है आप लोग सब मोबाइल अडिक्ट है, मोबाइल बगैर नहीं रह सकते हैं, लेकिन अब आप लोगों को डिसीजन लेना है कि या मोबाइल या मेरा एग्जाम, मोबाइल या मेरी जिंदगी, राइट? अब ये आदत करो कि ऐसा नहीं बोलता हूं कि मोबाइल ही छोड़ दो, 5 घंटे में एक बार, 3 घंटे में एक बार 15 मिनट मोबाइल लो, रिलैक्स हो जाओ, वापस चले जाओ, राइट? अब डिस्ट्रैक्शंस बहुत हैं, बहुत डिस्ट्रैक्शंस हैं। एक थोड़ा एक साइकोलॉजिकल टेक्निक मैं बता देता हूँ, आपका जो डिस्ट्रैक्शन, जो माहौल के वजह से, आवाज़ों के वजह से, घर के वजह से आपको कंसंट्रेशन फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप लोग, अब मैं आपको एक टेक्निक सिखाता हूँ, और जब जब भी आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं तब आप इसको करना शुरू करो। दिन में 2-3 बार करो, 5 बार करो, फिर धीरे धीरे ये जब जब आप डिस्ट्रैक्ट होते हो तब करना शुरू कर दो, तो अपने आप फोकस बढ़ना शुरू कर हो जाएगा, आपको 5-7 दिन में महसूस होना शुरू हो जाएगा। अब फिलहाल डिस्ट्रैक्ट भले आप ना हो, तो सुबह एक बार, शाम को एक बार आप लोग ये करना शुरू करो। अब सब लोग आँखें बंद करोगे, आंखें बंद करोगे, और पेरेंट्स भी कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को भी डिस्ट्रैक्शन बहुत है, आज क्या बनाना है दोपहर में, शाम को क्या बनाना है, खिचड़ी बनाना है, कोई किसी को वो बनाना है, कढ़ी नहीं चलता है किसी को, किसी को रोटी में घी चाहिए, किसी को मोटी रोटी चाहिए, किसी को पतली चाहिए, नखरे बहुत है अपने समाज में, राइट? किसी को गर्म गर्म चाहिए, और गर्म नहीं है तो उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई, ऐसे आवाज़ें करेगा वो, राइट? कॉम्प्रोमाइज़ जैसा चीज़ अब है नहीं है अपने समाज में, राइट? तो आप लोग भी ये प्रैक्टिस कर सकते हैं कि जब भी आपको डिस्ट्रैक्शन होता है, माइंड में प्रेशर है, प्रॉब्लम है, तो आंखें बंद करो और 100 से 1 तक उल्टी गिनती करो धीरे धीरे। अब शुरू करेंगे, एक बार हम करके देखेंगे, 100 से 1 तक, 100, 99, अभी नहीं, अभी मत शुरू करो, मैं बताऊंगा तब करो, 100, 99, 98, 97। तो मैं बीच में एक कुरान की आयत प्ले करूंगा,
तब आपका माइंड उस आवाज़ के तरफ जाएगा, उस टाइम पे गिनती रोक दो, वापस माइंड को ले आओ, फिर गिनती शुरू करो, राइट? हमें प्रैक्टिस करेंगे अभी एक बार, आप लोग भी करो, ये अच्छी चीज़ है। जब भी आप लोग को टेंशन परेशानी होती है तो आप जाके एक सोफे में बैठ जाओ, इत्मीनान से आराम से एक चेयर में बैठ जाओ और ये गिनती शुरू करो। 100 to بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ओके अब आंखें खोलो। अब कैसा फील हो रहा है? जब मैंने आयत प्ले किया तब आपका डिस्ट्रैक्ट हुआ, उस पर गया, वापस लाने की कोशिश करा, आपने कोशिश करा, 1 तक कंप्लीट हुआ, नहीं हुआ कोई बात नहीं, आप घर में जाओगे तो आप बैठ के 100 to 1 तक उल्टी गिनती जोर से। अब घिसो और फेस में एक बार लगा लो। ये सब एनर्जी को बिल्डअप करने वाले साइकोलॉजिकल एक्सरसाइज, इससे पूरा ब्रेन में जाने वाले नर्व्स एक्टिवेट होते हैं, एकदम फ्रेश फील करोगे। भले घर वाले कुछ भी बोले, आपको जब भी लगता है बैठ के थोड़ी देर रिवर्स गिनती करो, दिन में 2 बार करो, 3 बार करो, जब भी फोकस डाइवर्ट होता है, आपका दोस्त बोलता है चल घूम के आएंगे, आटा मार के आएंगे, तब उसको मना करने के बाद थोड़ा आपको लगेगा कि जाना चाहिए था, उस टाइम पे बैठ के आप ये कॉन्सेंट्रेट करो। पढ़ाई करते करते आपको लगेगा मेरा फोकस डाइवर्ट हो रहा है, तब ये करो और धीरे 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 करना शुरू कर दोगे, आपके लाइफ का एक माहौल बना लोगे तो आपको फोकस एक जगह पे आ जाएगा। की तैयारी हो गई, आपने सेलिब्रेट करना सीख गए, फोकस करना सीख गए और अब एग्जाम के दिन और एग्जाम के पहले दिन क्या करना है? एग्जाम के पहले दिन आखिर रात जागना है, चाइनीज खाना है, चौमिन मोमिन और शावरमा एकदम जम के टिकाना है, लॉलीपॉप। अब जंगली राइस करके एक राइस है, मेरे को पता चला अभी, जंगली करके एक राइस है, उसका कलर ही डर लगता है। अब वो जंगली राइस खाएगा तो उसका दूसरे दिन क्या होगा उसका हालत? उसमें इतना कलर, उतना केमिकल, ठीक है? तो अब एग्जाम के 15 दिन जितने भी दिन एग्जाम चलता है, आप लोगों को बिल्कुल पीसफुल डाइट में होना चाहिए, क्योंकि जब पेट आधा होता है
हल्का होता है तो ही माइंड काम करता है। पेट भरेला होता है तो क्या होता है? नींद चढ़ती है, राइट? सो कम खाओ, सॉफ्ट डाइट लो, खिचड़ी कड़ी, दाल रोटी, थोड़ा बहुत चिकन विकन का रस्सा हो, ये हो, बहुत हैवी मत खाओ, ये मैं बोलता हूँ, क्योंकि अपना जो डाइजेस्टिव सिस्टम है ना अपने लोगों का, इतना स्ट्रांग हो चुका है, कुछ भी डाइजेस्ट कर देता है, इतना डालते हैं, ठीक है? तो अब ये एग्जाम के दरमियान माइंड का काम ज़्यादा रखो, पेट का काम कम कराओ। जब पेट काम करता है तो माइंड नहीं काम करता है, क्योंकि आपका पूरा एनर्जी पेट में जाता है, डाइजेस्टिव में जाता है, इंटेस्टाइन्स में जाता है, तो आपको माइंड बंद हो जाता है। ये 30 दिन आप प्लीज अल्लाह के वास्ते, अपने माँ बाप के वास्ते, अपने फ्यूचर के लिए, ये 30 दिन आप थोड़ा एकदम इत्मीनान से शांति वाली लाइफ जियो। कम खाओ, सॉफ्ट खाओ, फ्रूट्स खाओ, फ्रूट्स जितना चाहिए उतना खा सकते हो, पूरा एनर्जी बिल्डर है, पूरा एनर्जी बिल्डर है, राइट? सूप पियो, और अगर भूख लगती है पढ़ाई करते समय, भुने ले चने जो होते हैं, चने, देसी चने, उसको रख लो एक डब्बे में, थोड़ा बहुत उसको खाओ, बहुत एनर्जी देता है। खजूर खाओ, गुड एनर्जी डाइट, ठीक है? तो ये फूड की आदत है। एग्जाम के दिन खास करके पहले दिन प्लीज ज्यादा हैवी मत खाओ, जल्दी सो जाओ, मैक्सिमम 11 बजे सो जाओ। मुझे पता है आप लोग 2-2.5 बजे से पहले सोते नहीं हो, तो मैक्सिमम 11 बजे सो जाओ। सुबह में उठो, नमाज पढ़ो, एक बार रिवाइज करो एग्जाम जाने से पहले। अब एग्जाम हॉल के सामने मैं देखता हूं बहुत सारे बच्चे, हॉल का टाइम 10 बजे का एग्जाम का टाइम होगा, उसका टेंशन, जो भी पढ़ाई किया पिछले 15 दिन 30 दिन खत्म। घर से जब निकलते हो तब ये सोच के निकलना है कि मैंने पढ़ लिया जो पढ़ना है। एग्जाम हॉल के बाहर रिवाइज करने की आदत बंद करो, वो अपने आप में टेंशन बढ़ाता है। जो भी आपने पढ़ा हुआ जो सब्जेक्ट्स है, क्वेश्चंस है, आंसर्स है, उसको भी भुला देता है जाके। अच्छा, दूसरा, आप लोग सबका एग्जाम के सेंटर्स अलग अलग जगह होंगे, तो एग्जाम के 1-2 दिन पहले वो सेंटर के लिए जाने के लिए कितना टाइम लगता है, कितना ट्रैफिक है, एक बार आटा मार के आओ। एग्जाम के टाइम में 2-3 दिन पहले जाके देखो पहुंचने के लिए कितना टाइम लगता है, राइट? तो ये कर लो। फिर उसके बाद कुछ चीजें हैं जो मैं करता हूं। एग्जाम हॉल में जाके बैठ गए, शुरू होने से पहले थोड़ा रिलैक्स कर लो, यही सेम उल्टी गिनती कर सकते हो। पेपर्स देने से पहले, क्वेश्चन पेपर्स हाथ में देने से पहले आप बैठ के फोकस कर सकते हो। उसके बाद कुछ खास सूरतें हैं, आयतें हैं, 2 मिनट लगती है। सूरह अलम नशर पढ़ लो, सूरह अलफील पढ़ लो, फिर रब्बिश रहली सदरी व यस्सरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, 3 बार पढ़ लो, अपने आप पे फूक लो, क्वेश्चन पेपर पे फूक दो, इंशाअल्लाह क्वेश्चन पेपर आसान हो जाएगा, ठीक है? ये सब कब है? अच्छे से कोशिश करके, पढ़ाई करके, रिवीजन करने के बाद। ऐसा नहीं है पूरी रात घूमूं मैं, दूसरे दिन जाके फिर खाली आयत पढ़ लूं तो नहीं आएगा। जो मेहनत करता है, जो कोशिश करता है,
उसके साथ अल्लाह है। जो तकवा रखता है कोशिश के साथ, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा वयरज़ुकुहु मिन हैसु ला यहतसिब, जो मेरे ऊपर तकवा रखता है, ईमान रखता है, उसको कुछ भी करके मैं मदद करता हूँ। ये अल्लाह का वादा है। वमन यत्तवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुहु, अल्लाह मेरे लिए काफ़ी है। बट मेहनत के साथ, फ्री में अल्लाह किसी को मदद नहीं करता है। तुम घर बैठे रहोगे, तुम्हारे को बैंक में नौकरी नहीं मिलेगी, मेहनत करना पड़े, राइट? सो लास्ट एग्जाम हो गया, रिजल्ट्स आ गए, जो एक्सपेक्ट किया, जो उम्मीद रखा उससे कम आए हैं, क्या करते हैं हम? क्या होते हैं? मायूस हो जाते हैं। मायूसी सबसे बड़ा डेंजर है। माँ बाप को भी मेरा रिक्वेस्ट है, अगर बच्चे मार्क्स कम लाते हैं तो प्लीज़ उनको बहुत अग्रेसिवली डांटो मत, कंपेयर मत करो, वो इतना लाया, तूने घूमा, तूने फिरा, तूने अय्याशी किया, खाया पिया, एक्टिव वाले के घूमा, ये सब मत करो, ठीक है? कभी कभी किसी को सुसाइडल टेंडेंसी आती है, माँ बाप के प्रेशर की वजह से, दोस्तों के प्रेशर की वजह से, एग्ज़ाम रिजल्ट आने के बाद बहुत सारे केसेस सुसाइड होते हैं। अभी आप देखोगे तो कोटा करके एक जगह है राजस्थान में, वहाँ पे आईआईटी जेईई का प्रिपरेशन होता है, उसमें अभी तक करीबन 28-30 स्टूडेंट्स सुसाइड कर लिए, क्योंकि माँ बाप का प्रेशर। तूने 95 अबव वाले स्टूडेंट्स हैं वो लोग, जो कोटा में जो आईआईटी जेईई की तैयारी करते हैं वो स्टूडेंट सब 95 अबव वाले स्टूडेंट्स हैं, तो भी माँ बाप ने प्रेशर डाल के ये कर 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 कर। अब जब माइंड में लास्ट मेरा ये सबमिशन है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में माइंड में अगर आपको लगता है मुझे सुसाइड कर लेना है, सिर्फ ये एक चीज़ आप लोगों को माइंड में ध्यान रखना है कि आपके हाथ में एक दिन का पैदा हुआ बच्चा आपके हाथ में मैं दूंगा तो आप उसको जान से मार सकते हैं? कोई है यहां एक दिन के बच्चे को जान से मार सकता है? नहीं। उसी तरह आपका जान आपके माँ बाप के लिए बहुत कीमती है। सिर्फ यह सोच आपके माइंड में ला जाओ, क्योंकि आप भले बड़े हो जाओ, नौकरी में चले जाओ, आईएएस ऑफिसर बन जाओ और शादी भी हो जाओ, आपके बच्चे और आपके बच्चों की भी शादी हो जाए, लेकिन आपके माँ बाप के लिए आप वो जो जिस दिन पैदा हुए थे वही बच्चे हैं आप। सो प्लीज़ ये मत सोचो, ये सिर्फ ये सोचो कि ये मेरे लिए एक मौका है, आगे और भी अच्छी तैयारी करके, प्रिपेयर करके आगे बढ़ने की चांस है, ठीक है? सुसाइड की तरफ प्लीज मत जाओ, क्योंकि वो आपके पूरे परिवार को नुकसान कर देता है, राइट? सो मैंने जो बोला उसको फॉलो करेंगे? करेंगे? मैंने प्रिंसिपल्स को रिक्वेस्ट किया, टीचर्स के साथ मीटिंग किया, सब हमने प्लान किया कि संडे पहला सेमिनार 4 घंटे का होगा और उसके बाद 3-4 संडे 1 या 2 घंटे डोमेन वाइज हमने करेंगे, ताकि पूरा करियर गाइडेंस का आपको नॉलेज आ जाए, क्योंकि करियर गाइडेंस एक बहुत बड़ा महासागर है। महासागर और कुएं में क्या फर्क है? रोलिंग माइक का है। Where is the rolling mic? अच्छा, महासागर और कुएं में क्या फर्क है?
सागर और समंदर और महासागर में क्या फर्क है? स्टूडेंट्स हैं आप, साइंटिफिकली मुझे बताओ। महासागर में डेप्थ ज्यादा होता है और बहुत सारे कंट्रीज कवर होते हैं, बहुत सारे कंट्रीज कवर होते हैं, लेकिन नॉर्मल जो समंदर में हो सकता है दो कंट्रीज कवर हुए, डेप्थ कम है। अटलांटिक क्या है? महासागर है। और इंडियन ओशन? ओके। और कुएं में और महासागर में क्या फर्क है? उनको दो हीरो कुएं के पानी में और समंदर के पानी में क्या फर्क? जमीन में से आता है। अच्छा, वो कहाँ से आता है? वो रहता ही है, ऐसा ही रहता है पानी कम है, काफी डेंस है। काफी डेंस है मतलब कितना काफी डेंस है? अब वो पानी में पानी। अच्छा ठीक है, तो मैं वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ। कुंभ में क्या है? बाउंड्री लिमिटेड है, छोटा सा पानी है, दीवार है, उसके आगे वो नहीं बढ़ सकता है और समर में सूख जाएगा। और सागर महासागर समंदर में पानी हमेशा रहता, बहुत एक्सटेंडेड बाउंड्री है। तो अब करियर प्लानिंग एक महासागर है, एक घंटे डेढ़ घंटे में हम बहुत उसका एक चुल्लू भर पानी बोलते हैं ना, उसी का हम टेस्ट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को करियर गाइडेंस का रियल इफेक्ट लेना है तो मिनिमम चार घंटे आप लोगों को निकाल के आना पड़ेगा। हमारा प्रोग्राम तैयार है, जगह तैयार है, हम सब करने के लिए तैयार है, सिर्फ आपका टाइम की जरूरत है। प्रिंसिपल्स ने, टीचर्स ने बच्चों के जरिए आपको कम्युनिकेशन भेजा था, लेकिन आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं है, तो मैं क्या करूँ। चलो अब जो आ गए हैं इसमें हम जितना हो सके उस पे हम 10 के बाद 12 के बाद क्या क्या कर सकते हैं, क्या क्या स्कोप्स हैं, उस पे डिस्कस करेंगे। अब रोलिंग माइक पेरेंट्स पे घुमाओ, वहां से लो, वो मैडम बैठे ना। हाँ आपको कौन सा प्रोफेशन एक बताइए जो आपको पता है? क्या हेयर होस्टेस? वकील। वकील, अच्छा नेक्स्ट। वकील को क्या बोलते हैं? एडवोकेट। ओके, और नेक्स्ट? टीचर। टीचर, ओके नेक्स्ट। घुमाओ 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 फास्ट, इस तरफ घुमाओ। सर बैंक, बैंक में ऑफिसर को लिखा। बैंक, ओके ओके। और सीए, चार्टर्ड अकाउंटेंट। ओके सीए, वेरी गुड। आईएएस ऑफिसर। आईएएस ऑफिसर, ओके। आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, ओके। और इस तरफ घुमाओ। टीचर, टीचर आ गया। और इसमें जो नहीं आया उसके उसके अलावा बताओ। क्या? डॉक्टर। डॉक्टर, ओके। और पुलिस ऑफिसर। पुलिस ऑफिसर आ गया, आईएएस आईपीएस आईएफएस में। और सब आप इंजीनियर, वेरी गुड। और स्टूडेंट्स को दो, स्टूडेंट्स को घुमाओ। अब क्वेश्चन उल्टा है आप लोगों को, आपको क्या बनना है? हाउसवाइफ, बैंक मैनेजर। ओके बैंकिंग आ गया। क्या बनना है आपको? सीए। सीए बनना है, वेरी गुड। सीईओ बनना है, कौन है वो? ओके सीईओ का मतलब क्या होता है? वेरी गुड, सीईओ बनना है। और सीईओ क्या होता है आप जानते हैं? क्या करता है सीईओ? हाँ जी, आपका नाम क्या है? इकरा। इकरा, ओके इकरा जी, आप बताइए सीईओ का क्या मतलब है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बता दिया आपने, तो वो क्या होता है मुझे नहीं पता। कंपनी में मुख्य वहीवटी अधिकारी।
वेरी गुड। और किस तरह की कंपनी में? बिजनेस कंपनी। बिजनेस रिलेटेड कंपनी में। और कोई सीईओ को जानते हो नाम से? नहीं जानते हो? ओके वेरी गुड। माइक नेक्स्ट नेक्स्ट रूम आओ। और किसको क्या बनना है? और क्या बनना है? मैंने इरादा स्टार्टअप करने का है। स्टार्टअप करना है, वेरी गुड एक्सेलेंट। क्या स्टार्टअप करना है? स्टार्टअप करना है, वेरी गुड एक्सेलेंट। अमन पूरे ले अमन। अमन एक बच्चे का करियर का डिसीजन लेने में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन वो बच्चे के मार्क पे डिपेंड करता है। पहला मार्क, मार्क्स, मैथ्स में कितना लिया, साइंस में कितना लिया, कॉमर्स में कितना लिया, अकाउंट्स में कितना लिया, स्टैटिस्टिक्स में कितना लिया, राइट? कंट्रीब्यूशन। कुछ कुछ पढ़ाइयों के लिए बहुत ज्यादा खर्चा होगा, कुछ कुछ पढ़ाइयों के लिए कम खर्चा होता है, कुछ कुछ पढ़ाइयों में तुरंत नौकरी मिल जाती है, कुछ कुछ पढ़ाइयों में एमएससी पीएचडी करने के बाद मिलती है लंबा टाइम। अगर समझ लो आपके बच्चे को आपको डॉक्टर बनाना है, राइट? डॉक्टर बनाने के लिए क्या करना है? साइंस लेना है पहला चीज, 12th में, 11th 12th में साइंस लेना है। उसके बाद एग्जाम्स में 90 अबव लाना है, 90 अबव लाना है। आज के तारीख में मेडिकल कंपटीशन है। उसके बाद नीट की तैयारी करना है, नीट नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। नीट में हाईएस्ट स्कोर जो आता है टॉप ऑर्डर में गवर्नमेंट की कॉलेजेस मिलेंगे, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस। उसके बाद प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस करने के लिए कम से कम अगर गवर्नमेंट की सीट भी आपको मिल जाती है कम से कम माँ बाप को 35 से 50 लाख रुपए खर्चा होता है। अगर आपका बच्चा स्कोर नहीं लाया, खाली एलिजिबिलिटी है उसके पास, तो कम से कम 1.5 से 2 करोड़ रुपए का खर्चा एमबीबीएस। आज की तारीख में सिर्फ एमबीबीएस करने से फायदा नहीं है, कंपटीशन ज्यादा है, आपको पीजी करना ही पड़ेगा। एमडी का अलग नीट है, पीजी नीट बोलते हैं, वो पीजी का नीट की तैयारी करेगा फिर उसमें कंपटीशन में जाएगा। पीजी नीट का फीस ज्यादा है। अब ये मैं डिस्करेज करने के लिए नहीं बोल रहा हूं कि अपना लिमिटेशन देखना जरूरी है। गवर्नमेंट में स्कॉलरशिप्स मिलते हैं, बैंक लोन देती है, सब कुछ है, लेकिन टॉप रैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए, जो स्टूडेंट 90 अबव लाया उसके लिए फैसिलिटीज मिलते हैं, 50-60 वालों को नहीं मिलते हैं। अपने पैकेट से खर्चा करना पड़ेगा, राइट? अब आपको अगर लगता है मेरे बेटा बहुत जल्द से जल्दी पढ़ाई कर ले, जल्द से जल्दी नौकरी में चले जाए, तो बहुत सारे ऑप्शंस उसके लिए भी हैं, ठीक है? अब हम ये डिवाइड करेंगे कि गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर, ठीक है? दोनों को डिवाइड करके हम डिस्कस करेंगे क्विकली। दिखता है पीछे? अब और एक चीज आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि हर सेक्टर में रिसेशन आता है, मंदी। कोई इंजीनियरिंग ज्वाइन करता है, आज के तारीख में मैकेनिकल इंजीनियर का बहुत डिमांड होता है, समझ लो। फॉर एग्जांपल
आईटी सॉफ्टवेयर इंजीनियर या आईटी इंजीनियर या ईसी वाले इंजीनियर्स का डिमांड होता है, हो सकता है वो जब 4 साल कंप्लीट करेगा तब उसका डिमांड कम हो जाए। कुछ कुछ सेक्टर्स हैं जिसमें रिसेशन कभी नहीं होता है, रिसेशन मतलब मंदी नहीं आती है, क्योंकि मार्केट के मंदी पे जॉब डिपेंड करता है। रिसेशन जब भी शुरू हो जाता है वो जो जितने सेक्टर में लोग काम करते हैं उन लोग सबको मंदी शुरू हो जाती है, हो सकता है नौकरी से निकाल दे या भर्ती कम कर दे, राइट। तो हम मार्केट के मंदी का भी हिसाब में लेके सेक्टर्स डिसाइड करना है। अब वाटरप्रूफ किसको बोलते हैं, वाटरप्रूफ किसको बोलते हैं, पानी डाले तो भी नहीं जाता है अंदर, पानी डालने से वाटरप्रूफ रेनकोट होता है, वाटरप्रूफ ऊपर वाटरप्रूफिंग करते हैं अपने घर में, उस तरह रिसेशन प्रूफ भी करियर्स हैं। जिस प्रोफेशन में मंदी नहीं आती है वो कौन से सेक्टर्स हैं, तीन सेक्टर्स हैं कभी भी मंदी नहीं आएगी, तीन सेक्टर्स कौन सा, एजुकेशन, जब तक इंसान जिंदा है जब तक स्कूल्स कॉलेजेस हैं तब तक एजुकेशन सेक्टर चालू रहेगा। नंबर टू फूड, सबसे दिल के करीब वाला सेक्टर है फूड सेक्टर, फूड इंडस्ट्री, वो खाना हो, सब्जी हो, बेक्ड फूड हो, बैटरी हो, बेकरी हो, जंक फूड हो, पैक्ड फूड हो, और कोई भी है, फूड इंडस्ट्री में कभी रिसेशन नहीं आता है। थोड़ा बहुत रिसेशन आएगा लेकिन वो टर्बुलेंस मैनेज हो जाता है। तीसरा सेक्टर कौन सा है, क्लोथिंग, नहीं क्लोथिंग तो एक कपड़े, दो जोड़ी कपड़े से अपनी जिंदगी निकाल सकते हैं, राइट। क्लोथिंग इंडस्ट्री वो फैशन डिजाइनिंग फैशन स्टाइलिंग की बात करें, नो। तीसरा सेक्टर है हेल्थ केयर, डॉक्टर, फार्मेसी, डॉक्टर, मेडिसिन, कभी रिसेशन नहीं आएगा क्योंकि लोग बीमार पड़ेंगे, लोग हॉस्पिटल में जाएंगे, लोग ट्रीटमेंट करेंगे, दवाइयों को लेना पड़ेगा, इंजेक्शन लेना पड़ेगा, ब्लड चेक करना पड़ेगा। ये तीन जो ऐसे सेगमेंट है जिसमें रिसेशन कभी नहीं आता है। कोरोना आया सब सेक्टर गिर गए, हॉस्पिटल चालू थे, फूड चालू था, लोग खाना बंद थोड़ी कम कर दिया, चोरी से भी सप्लाई होता था, पीछे से कैसे बना के ला के पैकेट में डाल के दे के चले जाएगा, राइट। कोरोना में फूड सेक्टर बंद हुआ, आप लोग खाना पीना बंद कर दिए, हाँ भले कम खाए, 10 रोटी के जगह आपने 5 खाए, ठीक है, लेकिन चालू था खाना, राइट। तो तीसरा, डॉक्टर्स हॉस्पिटल सब चालू थे, स्कूल्स कॉलेजेस भले बंद हो गए थे ऑनलाइन क्लासेस चालू, राइट। भले आप लोग ऑनलाइन में क्लास चालू करते जाके सो जाते थे वो मुझे पता है, ठीक है, कुछ कुछ मेरे स्टूडेंट्स होते हैं कार में बैठे बैठे क्लास अटेंड करते हैं, राइट। तो एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर है कभी उसमें रिसेशन मंदी नहीं आएगी। तो आप लोगों को यह सोच लेना है कि हम कौन से सेक्टर में जाए ताकि अपना लाइफ कंसिस्टेंट रहे। आप एक लाइफस्टाइल बना लेते हैं ना, जीने का एक लाइफस्टाइल बना लेते हैं, हमारे पास सुबह में ब्रेकफास्ट में ये चाहिए, दोपहर में लंच में ये चाहिए, जाने के लिए कार चाहिए, टू व्हीलर चाहिए, और वो चाहिए, ये चाहिए, कपड़े ये चाहिए, सो हमारे एक लाइफस्टाइल के हिसाब से हम सेक्टर डिसाइड कर लो। दूसरा, सबसे ज्यादा फोकस कि आपका बच्चा उस कैलिबर का है कि नहीं,
एकदम दुबला पतला पतला लड़का, उसको ले जाके आप पुलिस में भर्ती कर दोगे तो क्या होगा? पुलिस चोर को मारने के जगह पे चोर पुलिस को मारेगा, है कि नहीं? तो एक बच्चे का फिटमेंट होता है, फिटमेंट बोलते हैं उसे, स्किल लेवल फिटमेंट, फिजिकल लेवल फिटमेंट, मेंटल कैलिबर, इमोशनल क्वोशेंट, इंटेलिजेंस क्वेश्चन, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हम चार दिन के सेमिनार में कवर करेंगे। आज नहीं हो पाएगा क्योंकि एक एक पे भी बात करना है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल, बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारे प्रेजेंटेशन दिखाना होगा। अब आपके बच्चे का कैलिबर पे पढ़ाई करने की उसकी जो पोटेंशियल है, अवकाश, उस पर डिसाइड करना होगा। क्योंकि कोई एक आदमी को ले जाके देर तक का कंटेनर आप ऊपर रखोगे, उछल के मर जाएगा। तो जो हो सकता है वही करना है। आपके बच्चों का पोटेंशियल और इंटरेस्ट जानना जरूरी है। जबरदस्ती कोई भी कोर्स में एडमिट मत करो, क्योंकि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, एक एग्जांपल आज बताऊंगा, लेकिन चार एग्जांपल, दस एग्जांपल मैं वो बड़े सेमिनार में बताऊंगा। मेरा एक दोस्त, उसके माँ बाप मेरे जो शहर के लीडिंग डॉक्टर्स, बाप नंबर वन पीडियाट्रिक बच्चों का डॉक्टर, माँ नंबर वन गायनेकोलॉजिस्ट, मेरा क्लासमेट, राइट? माँ बाप डॉक्टर हो तो ये दुनिया में एक नियम बना दिया, बेटे को भी डॉक्टर ही बनाना है। जबरदस्ती कितना करते हैं, वो बच्चे को पूछते नहीं है भाई तुझे क्या बनना है। उसी तरह उसको भी जाके जबरदस्ती डॉक्टर में एडमिशन दिला दिया। उसने भी माँ बाप के प्रेशर में आके पढ़ा, एवरेज अच्छा स्टूडेंट था, पढ़ लिया, MBBS क्लियर कर दिया, MD भी कर लिया उसने, MD जनरल। तब मैं बॉम्बे में था तो वो मुझे मिलने बिना घर में बताए बॉम्बे आ गए। उसके घर वालों को पता ही नहीं था वो कहाँ गया, MD करने के बाद गायब हो गया। मुझे भी ना है, उसको पता है मेरे कॉन्टैक्ट्स हैं, मेरे रिसोर्सेस हैं। मुझे क्या बोलता है पता है, वो MD करने के बाद वो लड़का, करीबन उसके माँ बाप उस पर 3 करोड़ के आसपास खर्चा कर चुके हैं। उनके लिए 3 करोड़ बहुत बड़ा वो नहीं है, क्योंकि लीडिंग डॉक्टर्स थे। पढ़ाई होने के बाद, फिनिश करने के बाद माँ बाप के लिए पढ़ लिया, मुझे मिलने आया तो मेरे साथ था। मुझे फिर बोलता है कि मुझे दुबई में कोई भी तेरे कॉन्टैक्ट्स में कार के गैरेज में मुझे मैकेनिक बना के भेज दे। उसका इंटरेस्ट क्या था, ऑटोमोबाइल में था, उसको ऑटोमोबाइल इंजीनियर बनना था। अब क्या हुआ, MD कर लिया, आप जाके ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, माँ बाप को बोल नहीं सकता है, माँ बाप के प्रेशर में आके उसने पढ़ाई खत्म कर लिया। और मुझे मिलने आके बोलता है कि भाई मुझे तू भेज दे दुबई, इंडिया में मुझे नहीं रहना है, कोई भी एक ऑटोमोबाइल कंपनी में मुझे एडमिट करा दे, मैं सीख लूंगा। क्योंकि वो सीख लेगा, मुझे पता है उसका गाड़ियों का अक्यूमेंट, गाड़ियों के बारे में, इंजन खोल के खुद उसको जानकारी होती थी, मैं उसको बचपन से देख रहा हूँ ना, गाड़ी का बहुत नॉलेज था उसका। लेकिन उसको ऑटोमोबाइल इंजीनियर बनना था, उसके माँ बाप को कोई समझा नहीं पाए। फिर वो अपना डोमेन दूसरा कुछ सेलेक्ट करके वो उसके लाइफ में प्रॉब्लम्स हुए बाद में, शॉर्ट में फिनिश करता हूँ। तो अपने बच्चों का इंटरेस्ट लेवल क्या है, अब बच्चों के इंटरेस्ट में भी जाना भी फुल्ली नहीं जाना है, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं, इन्फ्लुएंस, मेरा दोस्त क्या कर रहा है, मेरे साथ पढ़ाई किया हुआ दोस्त कौन से कोर्स में ज्वाइन कर रहा है, उसी में ज्वाइन करने की कोशिश करेगा, वहां पे रोको उसको, तेरा दोस्त जैसे।
बिल्कुल, यहाँ पे माँ बाप को तो बच्चे को अच्छे टीचर के साथ अच्छे काउंसलर के साथ बैठ के काउंसलिंग करना जरूरी है। दोस्त सहेली मतलब मेरे हजार दोस्त है स्कूल कॉलेज में 1000 वो गए मेरे फादर के साथ पूरे शहर में हाथ दिखाया कैसा है सब दिखाया हाथ आज एक भी दोस्त नहीं है मेरा कोई एक है कोई बचपन से जो मेरा दोस्त था वो हमारे घर पास ही रहता है तो उसके साथ बातचीत हो जाती है बाकी जो हजार दोस्तों में से आज कोई भी कांटेक्ट में नहीं है अभी अभी व्हाट्सएप ग्रुप फॉर्म हुआ है कोई यूएस है कोई कनाडा है कोई वहाँ है जर्मनी है कोई नासा में है हम लोग सब अब जाके याद आ रहा है कि और हम लोग सब स्कूल में एक साथ करें नो यूज दोस्त के बेसिस पे सहेली के बेसिस पे अपना करियर का डिसीजन मत लो राइट अपना क्या है अपना मार्क्स क्या है मुझे कौन सा इंटरेस्ट है मैथ्स इंटरेस्ट है साइंस इंटरेस्ट है सोशल साइंस इंटरेस्ट है उस हिसाब से अपना करियर डिफाइन करो इसमें माँ बाप को इंटरफेयर करना है माँ बाप को बैठ के बात करना है ऐसा नहीं फाउंडेशन करके आ जा वो दे दिया पैसे निकाल के दे दिया फिर मालूम पर मामला खत्म नहीं होता है बैठ के अपने बच्चों से बात करना जरूरी है भाई बेटा तो क्यों ये प्रोफेशन में जाना चाहता है वाई क्यों हो सकता है वो उसके माइंड में कुछ है किसी को देखा होगा क्योंकि बच्चे जब प्रोफेशन का जो माइंड सेट बनाते हैं ना वो दूसरों को देख के बनाते हैं कोई सक्सेसफुल वो होगा वो प्रोफेशन में राइट वो देख के बना देते हैं आज के तारीख में बच्चे क्या होते हैं कि यूट्यूब इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं मॉडल बनना चाहते हैं राइट ये सब अपना बस का काम नहीं है वो सब और अमीर बापों के बिगड़े हुए औलादों का काम है राइट अब हम क्विकली गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर देखेंगे क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है फिर हम बड़े सेमिनार में अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इंशाल्लाह रमजान के बाद करेंगे लेकिन संडे 4 आवर्स आपको लेके आना होगा बाकी दिन मैं नहीं आ पाऊंगा 4 आवर्स संडे फिर उसके बाद सेक्टर वाइज एक एक घंटे डिस्कस करेंगे एक एक संडे हो सकता है 1 घंटे 1.5 घंटे में फिनिश करेंगे इंटरेस्ट नहीं आएगा आपको सीखने मिलेगा लेकिन आप लोगों को आपके प्रिंसिपल से आपके बच्चों के प्रिंसिपल से ट्रस्टीज से संपर्क करके वो प्रोग्राम अरेंज करना होगा अब गवर्नमेंट सेक्टर में क्या क्या है बैंकिंग है प्राइवेट सेक्टर में भी बैंकिंग है बैंकिंग क्या है गवर्नमेंट बैंक्स कौन से हैं एसबीआई है इंडियन बैंक है कैनरा बैंक है पंजाब नेशनल बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा है सिटी ऐसे बहुत सारे बैंक है प्राइवेट बैंक्स में कौन सी है आईसीआईसीआई है एचडीएफसी है आईडीएफसी है और एक्सिस बैंक है कोटक बैंक है ऐसे बहुत सारे हैं अब गवर्नमेंट बैंक के लिए तैयारी के लिए क्या है कोई भी ग्रेजुएट एनी ग्रेजुएट विथ 50% मार्क 50% ग्रेजुएशन में मार्क के साथ एलिजिबिलिटी बोल रहा हूं एलिजिबल होने के लिए 50% मार्क काफी है 50% मार्क गवर्नमेंट बैंक्स की बात कर रहा हूं 50% ग्रेजुएशन और उसके बाद BSRB करके एग्जाम आता है बैंकिंग सर्विसेज रिक्रूटमेंट बोर्ड ये BSRB का एग्जाम अलग अलग लेवल का होता है प्रोबेशनरी ऑफिसर का अलग और क्लास 1 का क्लास 2 ऐसे बैंकिंग में भी अलग अलग डिविजन्स हैं तो BSRB एक कॉमन एग्जाम है
ये एग्जाम देना पड़ेगा आपके बच्चों को ग्रेजुएशन के बाद। ग्रेजुएट कोई भी हो सकता है, कॉमर्स मैथ्स हो तो एडवांटेज है एग्जाम क्लियर करने में। अगर आपका बच्चा कॉमर्स और मैथ्स किया है तो एडवांटेज है मैथ्स, क्योंकि इसमें ज्यादातर सवाल मैथमेटिक्स अरिथमेटिक न्यूमेरिक एबिलिटी पे होता है, राइट। तो गवर्नमेंट बैंक के लिए बीएसआरबी बैंकिंग सर्विसेज रिक्रूटमेंट बोर्ड करके बोर्ड है, वो तैयारी करता है। प्राइवेट बैंक के लिए ग्रेजुएशन होने के बाद सिर्फ और सिर्फ रिटन टेस्ट लेते हैं, वो लोग साइकोमेट्रिक टेस्ट एक लेते हैं, इंटरव्यू करके ले लेते हैं, उसके लिए कोई बोर्ड नहीं है। अब यहाँ पे प्राइवेट और गवर्नमेंट का एक बैलेंस में बता देता हूँ। मतलब सोचते हैं कि सरकारी नौकरी स्टेबल है, कुछ खतरा नहीं है। 2005 तक जो भी लोग भर्ती हुए हैं उन लोग को सब पेंशन मिलेगा, उसके बाद जो भी भर्ती हुए हैं उन लोगों को पेंशन नहीं मिलेगा। 2005 राइट ना, 2005 के बाद जो भी गवर्नमेंट में, कोई भी गवर्नमेंट में मिलिट्री के अलावा, खाली डिफेंस वालों को पेंशन मिलेगा, बाकी कोई भी सेक्टर में गवर्नमेंट में पेंशन बंद है। अगर आप लोग सोचते हैं कि गवर्नमेंट सरकारी नौकरी मिल जाती है तो आसानी, नो, कंपटीशन बहुत है, तैयारी बहुत करना पड़ता है। नेशनल लेवल कंपटीशन है गवर्नमेंट का एग्जाम के लिए, पूरे इंडिया का कंपटीशन चलता है, ये बीएसआरबी नेशनल लेवल है। अब मैं कल मैंने देखा था कांस्टेबल रिक्रूटमेंट हो रहा है उत्तर प्रदेश में, कानपुर रेलवे स्टेशन में 60,000 वैकेंसी है, लखनऊ जा रहे हैं कांस्टेबल के सिलेक्शन के लिए, 15,00,000 लोग जा रहे हैं, रेलवे स्टेशन में खड़े हैं, वैकेंसी कितनी है 60,000 वैकेंसी है, 15,00,000 लोग, कंपटीशन बढ़ता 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 जा रहा है। इसके लिए आप आज 70 लेते हो तो 12th में आपको 90 लाना जरूरी है, तो ही आप लिस्ट में आओगे। ओके, सो बैंकिंग हो गया। बैंकिंग में अलग अलग डोमेन्स हैं, ये डोमेन्स के बारे में हम बड़े सेमिनार में डिस्कस करेंगे। अब फिलहाल ये बताएंगे कि प्राइवेट बैंक में जाना है आपके बच्चे को, वो ग्रेजुएट होना जरूरी है, वो बैंक का एक प्रोसीजर होता है सिलेक्शन का, इंटरव्यू रिटन टेस्ट साइकोमेट्रिक टेस्ट, दैट्स ऑल। और सैलरी प्राइवेट बैंक्स अच्छा खासा देते हैं, गवर्नमेंट भी देते हैं, लेकिन आज के तारीख में प्राइवेट बैंक्स का सैलरी स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। दूसरे ग्रोथ, एक आदमी एक ही लेवल में रहता है तो क्या हो जाएगा, बोर हो जाएगा बेटा, तो बोर हो जाता है कि नहीं, उसके लिए क्या करना है, माँ बाप को बोल के शादी कर ले जल्दी, ठीक है, तो और एक प्रॉब्लम भी आ जाएगा साथ में, मुझे बोर होने नहीं देगी, ठीक है, मुझे लगता है तो बहुत उदास बैठा है, उदास है, नो, हैप्पी है, वेरी गुड, ठीक है। तो प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर के सैलरी स्ट्रक्चर आप देखोगे तो शुरुआत में हो सकता है गवर्नमेंट में थोड़ा ज्यादा सैलरी लेवल में भर्ती होते हैं एंट्री लेवल में, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में ग्रोथ फिनोमिनल होता है, हर साल 20-40% तक का आपको इंक्रीमेंट मिलने का चांसेस है आपके परफॉर्मेंस के बेसिस पे। आप जितना अच्छा काम करोगे उतना प्राइवेट सेक्टर आपको अप्रिशिएट करेगा। सपोज सोच लो कोई ट्रेनी ज्वाइन कर रहा है बैंक में, शुरुआत का पोजीशन ट्रेनी होता है, उसके बाद ऑफिसर बनता है, उसके बाद एग्जीक्यूटिव बनता है, उसके बाद सुपरवाइजर बनता है, उसके बाद टीम लीडर बनता है, उसके बाद डेप्यूटी मैनेजर बनता है,
उसके बाद मैनेजर बनता है, उसके बाद सीनियर मैनेजर बनता है, और उसके बाद एजीएम बनता है, डीजीएम बनता है, जीएम बनता है, फिर उसके बाद बड़े लेवल पे सीईओ बनता है। बैंक में सीईओ बनता है, लेकिन बैंक में सीईओ बनना इट्स अ ह्यूज टास्क। वो कैसा बनना है आप आपके माँ बाप के साथ मुझे मिलो, मैं बताऊँगा। अब गवर्नमेंट में क्या है, स्टैग्नेशन ज्यादा है। अब एक बंदा बैंक में ज्वाइन किया, वो कम से कम 15 से 17 साल में वो जीएम बन जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशंस कम है, 10-12 साल लगेंगे उसको यह लेवल से दूसरे लेवल में पहुंचने में। इंक्रीमेंट बहुत कम है, पे कमीशन के लिए उसको वेट करना होगा। 6th पे कमीशन अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ गुजरात में, हो गया 6th पे, पर 7th पे नहीं हुआ, नहीं 7th भी हो गया, ओके। सो वो डिले होता है पे कमीशन की वजह से, ठीक है। तो प्राइवेट में ग्रोथ और इनकम ज्यादा है, और गवर्नमेंट में स्टेबिलिटी है लेकिन ग्रोथ स्लो है, राइट। अब बैंकिंग देख लिया आपने, उसके बाद है कि गवर्नमेंट सेक्टर में IAS, IPS, IFS, IRS, क्लास 1, 2, 3, 4, फिर उसके बाद आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, फिर उसके बाद स्टेट पुलिस, उसके बाद है कोस्ट गार्ड है, उसके बाद है बीएसएफ है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस जैसे 14 कैडर हैं, उसके लिए यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्जाम चलता है, उसके लिए भी एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन 50%, लेकिन वो एग्जाम 10 महासागरों के बराबर है। 1000 वैकेंसी के लिए 35 लाख लोग अपेयर होते हैं, 1000 वैकेंसी के लिए 35 लाख लोग अपेयर होते हैं, सो ह्यूज कॉम्पिटिशन, ठीक है। फिर क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, क्लास 4 जो गुजरात गवर्नमेंट का, तो जीपीएससी बोलते हैं, जीपीएससी गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन, क्लास 1 में डिप्टी कलेक्टर, डीवाईएसपी, ये सब कैडर आएंगे, और क्लास 2 में आएगा मामलतदार, बीडीओ, ये सब आएंगे, क्लास 3 में और भी कैडर्स हैं, क्लास 4 में क्लरिकल, ये सब है। इसके बाद गवर्नमेंट में एक और सेक्टर है रेलवे, रेलवे भी आरआरबी नाम के एग्जाम से सेलेक्ट करते हैं, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, अलग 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 लेवल का इंजीनियर है, डीजल मैकेनिक है, और स्टेशन मास्टर है, टिकट चेकर है, क्लर्क है, और जो भी है पानी डालने वाला है, जो भी है सबका रिक्रूटमेंट आरआरबी से होता है। जैसे बैंकिंग का वाला बीएसआरबी से होता है, रेलवे का आरआरबी से होता है। अब जीपीएससी क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, 4 गवर्नमेंट के एग्जाम में 2 साल में भी आए, 3 साल में भी आए, 7.5 साल में भी आए, क्लास 4 बार बार आएगा, क्लास 1, क्लास 2 3-4 साल में एक बार आता है, राइट। फिर आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, फौज में भेजना बच्चों को, इसके बारे में क्या ख्याल है आपका, आपका लड़का है लड़की है, लड़का है आपके लड़के को फौज में भेजोगे कि नहीं, नहीं भेजोगे, क्यों, फौज में जाए तो मर जाएंगे ऐसा, हाँ
देश के लिए वो सब छोड़ दो, देश के लिए करना, अभी भी हम देश के लिए कर रहे हैं, ये भी देश के लिए, आप लोग सब देशवासी है ना, आप लोग सब पाकिस्तान से नहीं आए ना, तो मैं भी देश के लिए कर रहा हूँ, राइट। मेरा भारत महान, आर्मी में ज्वाइन करना ही देश के लिए वो नहीं है, तो गलत फंडा है, बहुत हाई मार्केट में क्रिएट हो गया है। हर इंसान देश के लिए जीता है लाइफ, गवर्नमेंट में शॉर्ट टर्म जॉब मतलब नहीं, ये आपकी गलत फहमी। शॉर्ट टर्म जॉब आप पे डिपेंड करता है, आर्मी में भर्ती होना है, मुझे डिसाइड करना है कि मुझे 7 साल में बाहर आना है, 12 साल में बाहर आना है, 15 साल में बाहर आना है, या 58 इयर्स तक काम करना है, मुझे डिसाइड करना है। आर्मी वो ऑप्शन आपको देती है, ठीक है। अब अच्छी ठीक है, उस पर हम बाद में जाएंगे। अब आर्मी में पेंशनेबल जॉब, अगर ऑफिसर ज्वाइन कर लेता है आपका बेटा, आर्मी नेवी एयरफोर्स तीनों कॉमन बात कर रहा हूँ, इंडियन आर्मी में ऑफिसर, इंडियन नेवी में ऑफिसर, एयरफोर्स में ऑफिसर, इतना बेहतरीन आदमी इंसान बन जाएगा, वो कोई उसकी टक्कर नहीं दे सकता है। मरना है तो सबको भी मरना है, सबको बॉर्डर में नहीं भेजते हमारे आर्मी नेवी, नेवी तो जाती नहीं बॉर्डर में, कोस्ट गार्ड में समंदर में खड़ी रहती है, और आर्मी में भी बॉर्डर में जो जितने लोग तू भेजते हैं ना, 3 साल में एक बार 6 महीने का पोस्टिंग होता है, हर कोई जाके वहां मर नहीं जाता है, राइट। मरना है तो अपने यहाँ पे साइकिल में जाते जाते भी गिर के मर जाते हैं, बैठे बैठे भी मर जाते हैं, राइट। हम मुसलमान हैं, मरने का डर है हम नहीं, ठीक है। तो आर्मी ने भी एयरफोर्स एक अच्छा ऑप्शन है अपने लाइफ में बच्चे को करियर बनाने के लिए, 7 साल के लिए उसको भेज दो, शॉर्ट सर्विस कमीशन कंप्लीट करके वो आ जाएगा एकदम बढ़िया ऑफिसर बन के पेंशन के साथ, और प्राइवेट वाले आर्मी नेवी एयरफोर्स वालों को ढूंढते रहते हैं। जैसे लेफ्टिनेंट ज्वाइन किया हो, 7 साल में कैप्टन बन के बाहर आएगा, कैप्टन बन के जैसा ही वो बाहर मार्केट में आया, उसका पेंशन उसका 50,000 मिलता होगा, उसको उसके अलावा मिनिमम 2 लाख रुपए पगार में उसको कंपनियां उठा लेती है, क्योंकि आर्मी नेवी एयरफोर्स ऑफिसर के लिए इतना डिमांड है, उस पर भी बहुत सारे स्किल्स हैं। अगर आर्मी नेवी एयरफोर्स के लिए जाना है तो बहुत सारे एग्जाम्स हैं, OTA है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी करके एक एग्जाम है, और IMA करके एक एग्जाम है, CDS करके एक एग्जाम है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी, इंडियन मिलिट्री एकेडमी और कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज एग्जाम, ठीक है। तो आर्मी नेवी एयरफोर्स में अलग अलग लेवल है, ऑफिसर बनने के लिए मिनिमम ग्रेजुएशन 50%, अगर आपको सोल्जर एंट्री करना है 12th स्टैंडर्ड, आपको हवलदार एंट्री करना है तो ग्रेजुएशन। आर्मी में बहुत सारे लेवल्स हैं, आप डिप्लोमा करके भी आर्मी में ज्वाइन कर सकते हैं एज एन इंजीनियर, डिग्री करके भी ज्वाइन कर सकते हैं एज एन इंजीनियर, मैथ्स फिजिक्स और इंजीनियरिंग करते हो तो आप पायलट का टेस्ट दे सकते हो, सबसे हाईएस्ट पेड है पायलट, इंडियन एयरफोर्स की पायलट की बात कर रहा हूँ, अगर बाहर आप जाके कमर्शियल पायलट बनने जाओगे तो 1.5 करोड़ का खर्चा है। मैं जानता हूँ कुछ लोगों को अपने बेटे को पायलट बनाने के चक्कर में 3 करोड़ खर्चा करके अब वो उसकी बाप की गाड़ी 2 व्हीलर चलाता है, 4 व्हीलर चलाता है, तभी वो फ्लाइट में बैठा ही नहीं है, क्योंकि प्राइवेट अकेडमी जितने हैं वो बहुत चीटिंग करते हैं, आपको कमर्शियल लाइसेंस दे देंगे जिसका नाम का लाइसेंस है, जिससे आप प्लेन उड़ा ही नहीं सकते, प्लेन उड़ाने के लिए मिनिमम 3,000-4,000 घंटों का आपका फ्लाइंग एक्सपीरियंस की जरूरी है, वो इंडियन एयरफोर्स में जाओगे फ्री में मिल जाएगा आपको,
विदाउट एनी एक्सपेंसेस। लेकिन वो टेस्ट बहुत टफ है, पीएमईटी करके एक टेस्ट होता है, पायलट एप्टीट्यूड टेस्ट करके, वो जिंदगी में एक बार ही दे सकते हो आप, दूसरी बार नहीं दे सकते पायलट एप्टीट्यूड। राइट, सो आर्मी नेवी एयरफोर्स लेवल्स हैं, ऑफिसर हैं, हवलदार हैं, सूबेदार हैं, सिपाही हैं, और उसमें बार बार भी बन के जा सकते हो। बार्बर का रिक्रूटमेंट भी है, कुक का रिक्रूटमेंट भी है, प्रीस्ट है, अगर आप कुरान हाफिज हो तो आर्मी में जा सकते हो। हाफिजों का भर्ती होता है, वो ज्यादा नहीं होता है, कम होता है, लेकिन आपको वहां के मस्जिद में नमाज पढ़ाना है वहां के लोग। लेकिन सुबह में परेड करना पड़ेगा आपको, ऐसा नहीं कि आप पेट पड़ा करके ऐसा सो जाओ, ठीक है, सुबह में परेड करोगे, वो सब करोगे, वेपन भी चलाना सीखोगे और मस्जिद में नमाज भी पढ़ाना है फौजियों को। ऐसा बहुत सारे एंट्रीज हैं, ओके। और पुलिस आ गया आईपीएस में, अगर आप टॉप लेवल ऑफिसर बनना चाहते हो, यूपीएससी का एग्जाम दोगे, यूपीएससी का एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन विद 50%। लेकिन बहुत बड़ा समंदर है बेटा, क्या नाम है आपका? कुरैशी सादिया, नेल देख रहे हो, क्या देख रहे हो? नेल पॉलिश करना है, घर जाते हैं, शादी में जाना है, फिर लग गई उनकी में, वो देख रहे हो? अच्छा, आप उनकी मदर है, बच्चों को कभी बचाओ मत ऐसी सिचुएशन में। आपको कैसा बता आपको लग गई? तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज देना है आपको, तो बहुत बड़ा समंदर नहीं है, महासागर नहीं है, और भी बड़ा सागर है, उसका बार उसके बारे में हम डीप में डिस्कस करेंगे। क्लास वन क्लास टू क्लास थ्री जीपीएससी, अगर ये तैयारी आप करोगे तो ये बाएं हाथ का खेल है, वेरी इजी। अब आर्मी नेवी एयरफोर्स के बारे में बता दिया, पुलिस में जा सकते हो आप, कोस्ट गार्ड में जा सकते हो, बीएसएफ में जा सकते हो, और प्राइवेट सेक्टर में बैंकिंग, टेलीकॉम, एजुकेशन और क्या क्या है। अब एक चीज आप लोगों को ध्यान देना है कि अगर आपकी लड़कियां हैं, हमारा समाज इतना मैच्योर्ड नहीं हुआ, इतना फॉरवर्ड नहीं हुआ कि जो यूएस में जो कल्चर है, इंडिया में जो मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, बैंगलोर, चेन्नई में जो कल्चर है, जो हस्बैंड वाइफ दोनों काम करते हैं, लेकिन हस्बैंड भी घर के काम में कॉन्ट्रीब्यूट करता है। बीवी खाना बनाती है तो हस्बैंड वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल के धुलाएगा, बर्तन धोएगा, शेयरिंग कल्चर, ये वेस्टर्न कंट्रीज में कंपलसरी है, शादी के टाइम पे एग्रीमेंट डालते हैं। अब धीरे धीरे इंडिया में भी दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बैंगलोर, हैदराबाद, कलकत्ता जैसे शहरों में ये कल्चर आ गया है। अब इन हमारे अहमदाबाद में नहीं है, बीवी काम भी करके आए तो उसको घर का काम भी उसको ही बनाना करना पड़ेगा, कॉलेज से स्कूल से आने के बाद खाना भी बनाना, बच्चों को भी करना है, सुबह में कपड़े धो के जाना है, सास को खिला के जाना है, ससुर को दवा दे के जाना है। राइट, अपना कल्चर इतना मैच्योर्ड नहीं हुआ है कि हम इतना फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड मतलब मेंटली मैच्योर्ड नहीं है। आप एग्री करते हैं कि नहीं आप लोग? राइट, इस हिसाब से लड़कियों के लिए कुछ कुछ प्रोफेशंस अच्छे हैं, ये बैलेंस रखने के लिए, नौकरी में जाके आने के बाद भी घर का काम भी मैनेज हो जाएगा, क्योंकि आने वाले 10 साल में ये ट्रेंड रहने वाला है, 10 साल में अपने लड़के नहीं सुधरेंगे,
वो टाइम लगेगा, और हमारे समाज में पता नहीं होगा कि नहीं। दादागिरी तो चालू ही है, दोपहर का खाना रात को नहीं खाएंगे, राइट? ताजा चाहिए उसको, ठीक है, उस पर हम जाएंगे नहीं, वो पेरेंटिंग में आ गया, ठीक है। अब लड़कियों के लिए सेफ प्रोफेशन जो है, नौकरी में गए शाम को जल्दी आ जाए, घर भी बैलेंस हो जाए, तो दो सेक्टर्स से हैं, बैंकिंग और एजुकेशन। बैंकिंग और एजुकेशन, बाकी सब सेक्टर में, आईटी में आपकी लड़की जाती है तो अहमदाबाद छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये सब फैक्टर्स आपको सोचना होगा पढ़ाने से पहले। अब 25 लाख रुपए खर्चा करके, 10 लाख रुपए खर्चा करके, 2 लाख भी खर्चा करके गवर्नमेंट सीट मिल जाती है, उसको इंजीनियर बना दोगे, अगर वो आईटी की इंजीनियर है तो मैकेनिकल इंजीनियर है या कोई भी इंजीनियर हो, तो उसको कभी ना कभी अहमदाबाद छोड़ के जाना होगा, क्योंकि तभी उसका ग्रोथ होगा। ऑप्शंस बहुत कम है, आईटी की इंजीनियर बनती है तो उसको बैंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई जैसे शहरों में, या कभी यूएस भी जाना पड़ेगा, यूके भी जाना पड़ेगा, कनाडा भी जाना पड़ेगा, पीआर में नहीं, ऑफशोर में 6 महीने जाके आना पड़ेगा। क्या ये सब चीजों के लिए हम तैयार हैं, ये आप लोगों को सोचना। फिर शादी करवाना, लड़का भले 25-26 तक भी चला लेते हैं, बट लड़की का 23-24 मैक्सिमम, राइट? तो वो अगर पॉइंट ऑफ व्यू में अगर देखना है तो ये दो सेक्टर सेफ है, बैंकिंग और एजुकेशन। सेफ इसलिए है कि सुबह में आराम से गए, 10 बजे पहुंचे ऑफिस, शाम को 4, 4:30, 5 बजे आ जाए, इतना प्रेशर नहीं होता है, इतना टेंशन नहीं होता। बाकी सब सेक्टर में 7-8 बजे से पहले घर नहीं आ सकते, ठीक है? तो हमारा भी लिमिटेशन देखना होगा ना, कि औरत है, शादी कराना है कल, उस लायक लड़का भी मिलना चाहिए, लेकिन लड़का ना मिलने के डर में प्लीज लड़कियों को पढ़ाना बंद मत करो। हमारे समाज में ये डर है कि लड़की पढ़ लेती है तो उसके लायक लड़का कहाँ से मिलेगा, अल्लाह कैसा कहीं ढूंढ के लाएगा, उसके लिए उसको पढ़ाने से रोक मत देना। अभी बस हो गई, लड़की देख लो, लड़का देख लो, उसकी शादी और धूमधाम 10-15 लाख रुपए खर्चा करके शादी करा देंगे, राइट? थोड़ा उसका एक मेंटल लेवल का भी सोचो, उसको मैच्योर होने दो, ठीक है? तो ये दो सेक्टर है, बैंकिंग में, प्राइवेट में जाना है तो BSRP गवर्नमेंट में, बाकी अगर जाना है तो वो बैंक का एड देख के, एडवर्टाइजमेंट आता है वो देख के जाना है। फिर एजुकेशन में स्कूल टीचर, एजुकेशन में ऑप्शंस क्या है लड़कों के लिए भी, एजुकेशन इज द बेस्ट प्रोफेशन बिकॉज यू आर मेकिंग लीडर्स। अगर जिंदगी में प्रोफेशन अगर कोई मुझे पूछोगे तो बेस्ट, सेफेस्ट, पीसफुल, काम करने के बाद आदमी को थोड़ा तसल्ली होना है कि जरूरी है कि नहीं, एक जो प्रोफेशन है जिसमें मिलता है वो टीचिंग है। सब टीचर्स के लिए ताली बजाएं, क्योंकि ये लोग सब, मैं जितने भी प्रोफेशन डिस्कस करूंगा वो सब प्रोफेशन के माँ बाप यही है। ये नहीं पढ़ाते हैं तो आपके बच्चे टीचर, इंजीनियर, एडवोकेट, डॉक्टर नहीं बन सकता है, ओके? अब टीचिंग में लेवल्स, मॉन्टेसरी करके एक है, बच्चों को पढ़ाना, जो जूनियर केजी, केजी, किंडरगार्टन वाले बच्चों है ना, वो पढ़ाने के लिए मॉन्टेसरी करके कोर्स है, वो कोर्स करा ले, अच्छे स्कूल में, अच्छी नौकरी, अच्छी सैलरी के साथ मिले भी, मॉन्टेसरी एजुकेटेड टीचर्स के लिए बहुत डिमांड है। फिर उसके बाद आता है
प्राइमरी ये सब चीजों का। गवर्नमेंट में जाना है तो गवर्नमेंट का एग्जाम है ग्रेजुएशन के बाद, बीएड करना जरूरी है, मैंडेटरी है। मैंडेटरी मतलब जरूरी, बीएड बगैर आप टीचर नहीं बन सकते हो, बैचलर्स इन एजुकेशन। उसके बाद गवर्नमेंट में जाना है आपको तो उसके लिए यूजी के लिए अलग टेस्ट है, पीजी के लिए अलग टेस्ट है। यूजी मतलब 10वीं तक पढ़ाने के लिए, और 11वीं 12वीं को पढ़ाना है तो उसका अलग टेस्ट है गवर्नमेंट, राइट। अब प्राइवेट सेक्टर में टीचर बनना है आपको, जस्ट ग्रेजुएशन और बीएड और आपका कम्युनिकेशन। आप सिर्फ रूड नहीं होना चाहिए, बस प्राइवेट स्कूल से ये देखते हैं कि आप बच्चों को अच्छी तरह से सब्जेक्ट कंटेंट पढ़ा के उनको अच्छा ग्रूम कर सके, अच्छे इंसान बना सके। इंसान है ना, जो अच्छा इंसान बन जाता है तो बाकी सब अपने आप लाइफ में आ जाएगा। सो एजुकेशन में है कि मॉन्टेसरी, प्राइमरी, हायर सेकेंडरी, उसके बाद कॉलेज में पढ़ाने के लिए, कॉलेज में पढ़ाने के लिए आपको मास्टर्स करना पड़ेगा, एमए, एमएससी, एमकॉम। फिर उसके बाद आपको करना पड़ेगा कि पीएचडी। अब पीएचडी मैंडेटरी कर दिया यूजीसी वालों ने, नहीं अगर आपको पीएचडी वाला रूट नहीं लेना है कॉलेज में पढ़ाने के लिए, आपको JRF स्लेट नेट करके तीन एग्जाम है। अगर आपको पीएचडी पीजी के बाद पीएचडी नहीं करना है, क्योंकि पीएचडी बहुत लंबा प्रोसेस है, तीन एग्जाम है, जूनियर रिसर्च फेलोशिप करके एक एग्जाम है वो करोगे, या स्लेट, स्लेट स्टेट लेवल एलिजिबिलिटी टेस्ट, या नेट नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट। ये किसके लिए है, दिमाग से बाहर जा रहा है, समझ में आ रहा है, दिन चाहिए, दिन चाहिए आपको, नहीं ठीक। ये कॉलेज टीचिंग के लिए है कि पहले क्या एमफिल करके एक ऑप्शन था, आपको हटा दिया यूजीसी ने, एमफिल को हटा दिया, एमफिल है ही नहीं अभी, ठीक है। तो आपको कॉलेज में जाना है तो प्राइवेट गवर्नमेंट दोनों के लिए ये कॉमन है, क्योंकि प्राइवेट वाले भी गवर्नमेंट का नॉर्म्स फॉलो करना जरूरी है। JRF जूनियर रिसर्च फेलोशिप एक रूट है, इसमें आपको स्टाइपेंड के साथ पढ़ते समय आपको सैलरी मिलेगी। फिर स्लेट करके एग्जाम है, स्लेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, NET, ओके। अब ये टीचिंग के लिए है। अब ये हो गया ओवरऑल मोटा मोटा अपने प्रोफेशन के लिए। इंजीनियरिंग का थोड़ा टच कर लेंगे। इंजीनियर बनने के लिए आप डिप्लोमा इंजीनियर बन सकते हैं 10th स्टैंडर्ड के बाद, 3 साल, सॉरी 10th के बाद 3 साल, 3 इयर्स डिप्लोमा इंजीनियरिंग पढ़ेंगे। फिर अगर डिप्लोमा के बाद आप डिग्री पे भी जाना है तो उसमें D2D करके एक ऑप्शन है, डिप्लोमा करके आप डिग्री में जा सकते हैं, जिसमें आप डायरेक्ट सेकेंड ईयर में जाओगे, राइट। फिर उसके बाद सॉरी कोई सवाल है, ओके ओके। सो डिप्लोमा इंजीनियर, डिग्री इंजीनियर, फिर पीजी रिसर्च, वो सब आगे। इंजीनियर बनना है तो 2 ऑप्शन है, डिप्लोमा डिग्री। अब अगर आपको लगता है आपके फैमिली में ज्यादा पैसा खर्चा नहीं कर सकते हैं अपने बच्चों की पढ़ाई में, बेस्ट ऑप्शन है डिप्लोमा इंजीनियरिंग।
बहुत अपने आप अहमदाबाद गुजरात ऑटोमोबाइल का हब बन चुका है। मारुति सुजुकी, होंडा, टोयोटा, फोर्ड, टाटा और इसके अलावा 100 से ज़्यादा यूनिट्स अवेलेबल है। मैकेनिकल इंजीनियर, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और कम्युनिकेशन इंजीनियर, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर, इन सब का बहुत डिमांड है। अगर आपको लगता है कि मेरा बेटा क्विकली 25-30 हज़ार रुपये कमाना शुरू कर दे 3 साल में, तो डिप्लोमा में ज्वाइन कर दो, उसके बाद वो डिग्री अपने आप कर लेगा। पार्ट टाइम में डिग्री कर सकते हैं, लेकिन मैथ्स और साइंस में इसमें भी अब इंजीनियरिंग कॉलेजेस दो किस्म के हैं, डिप्लोमा इंजीनियरिंग कॉलेजेस गवर्नमेंट की है और प्राइवेट की है। गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है तो आपको मिनिमम 70% लेना जरूरी है। सब सब्जेक्ट्स में नहीं है, मैथ साइंस में, बाकी सब्जेक्ट्स में आपको भले कम हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैथ्स एंड साइंस यू हैव टू बी 70 अगर अहमदाबाद में ज्वाइन करना है। 60 के ऊपर लोग हैं तो आपको कहीं डिप्लोमा इंजीनियरिंग कॉलेज पालनपुर, पाटन, गांधीनगर, मोडासा, इस जगह के गवर्नमेंट कॉलेजेस फीस बहुत कम है। साल का करीबन 5,000 रुपये खर्चा होएगा। अगर हॉस्टल में भी देता है तो ज़्यादा खर्चा नहीं है। डिप्लोमा इंजीनियर बन जाएगा, उसके बाद डिग्री इंजीनियर बन सकता है। ये क्विकेस्ट ऑप्शन है। अगर हमारे पास इतना भी पैसा नहीं है, इतना भी टाइम नहीं है, तो ITI इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट चलाती है, ITI में भर्ती कर लो। इसमें बहुत सारे ट्रेड्स हैं, वेल्डर, फिटर, CNC ऑपरेटर, अच्छा ऑप्शंस लेके ITI में भर्ती करो। ITI के बाद भी डिप्लोमा में ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन ITI के बाद तुरंत उसको नौकरी मिल जाएगी, 15,000 से 20,000 रुपये सैलरी शुरुआत होगी। अगर डिप्लोमा इंजीनियर है 25,000 से 30,000 रुपये सैलरी की शुरुआत होगी, डिग्री इंजीनियर है तो 30,000 से 40,000 की शुरुआत होगी। अहमदाबाद में इंडस्ट्रीज, अहमदाबाद, राजकोट, सूरत, भावनगर आज की तारीख में मैन्युफैक्चरिंग हब हो चुका है, इंजीनियर्स का बहुत डिमांड है। ठीक है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है तो ये सोच लेना है कि अहमदाबाद में इतना स्कोप नहीं है, आपको जाना होगा मेट्रो सिटी से, दिल्ली, मुंबई, गुड़गांव, चेन्नई, बैंगलोर, कलकत्ता, ये सब की तैयारी आपको देखना होगा, मेंटली आपको प्रिपेयर होना कि क्या मैं इतना खर्चा कर पाऊंगा कि नहीं, राइट? क्योंकि वो डिग्री या डिप्लोमा या कोई भी चीज करे तो जवाबदारी आपकी ही है, वो 0.0001% स्टूडेंट जैसे होते हैं कि खुद की पढ़ाई खुद नौकरी करके मैनेज कर लेते हैं, वो कम है। वो मैं आपको बड़े सेशन में वो वीडियो दिखाऊंगा, बहुत कम है। लेकिन अब फिलहाल की आपको ही 3 साल अगले 4 साल मैनेज करना होगा कि आपका बजट क्या है, कितना टाइम आप दे सकते हो, कितना टाइम तक आप उसको कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, ये देख लेना। मैं तो ऑलमोस्ट कवर कर लिया हूँ। ये मेजर मेजर मैंने सेक्टर देख लिया, कवर कर लिया, क्योंकि एजुकेशन को भी टच कर लिया, गवर्नमेंट सेक्टर भी टच कर लिया, प्राइवेट सेक्टर भी टच कर लिया, रिसेशन फ्री प्रोफेशन भी बता दिया। अब डिसीजन आपको लेना है। अभी माइक को एक बार घुमाएंगे कि जिस जिसको भी डाउट्स है स्टूडेंट्स और पेरेंट्स मुझे पूछ लो। माइक दे दो ना प्लीज, क्योंकि माइक इसलिए जरूरी है सबको उसकी मोटी मोटी बात की चर्चा हुई है। अगर कोई को पर्टिकुलर मतलब कोर्स के लिए या पर्टिकुलर लाइंस के लिए पूछना हो तो मतलब अभी क्वेश्चन कर सकते हैं आप। यस, आज क्लास नहीं चलाना है, भगाना नहीं है, ए यहाँ पे नहीं खड़ा वहाँ पर, एकदम सब टीचर स्टैचू हो गए पीछे। तो ऑन बिहाफ ऑफ स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स प्लीज यू ऑल्सो आस्क क्वेश्चंस, बिकॉज
दैट विल गिव इंफॉर्मेशन टू द पीपल, उनको शायद हो सकता है पूछने का अवेयरनेस भी नहीं है आज हमारे सोसाइटी में. सो यू हैव टू आस्क. यस मैडम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मैं आपसे पूछना चाहती थी कि डीबीपीएस बीएसआईबी की एग्जाम कब होगी? बैंकिंग सर्विस एक्सपर्ट अलग अलग लेवल की होती है. वो क्या है, मेरी बेबी का पूरा होने वाला है 3 साल कॉलेज का. हाँ. तो वो ऐसे परमानेंट वो साइट पे बैंकिंग की एसबीआई बैंक में जॉब करती है. अच्छा. तो इसलिए मैं पूछना था कि कब होती है आप उसमें एग्जाम दे. साल में एक बार आता है. बीएसआरबी करके गूगल पे डालोगे आप, उसका वेबसाइट आता है, बैंकिंग सर्विस रिक्रूटमेंट बोर्ड का वेबसाइट है, उसके अंदर जाओगे तो पूरा शेड्यूल मिल जाएगा आपको. कौन से बैंक का एग्जाम कब कब है, एप्लीकेशन लास्ट डेट कब है, कब एग्जाम है, कब भर्ती करना है, कब सबमिट करना है, सब मिल जाएगा. आपकी लड़की को बोलो बीएसआरबी के वेबसाइट में जाके देखे. मेरी बेबी 10th में है अभी फिलहाल. उसके बहुत अच्छे मार्क्स हैं, हर साल अच्छे ही आते हैं. लेकिन मेरी बेबी 10th में है, उसका 4th नंबर आया है. हर साल अच्छे ही मार्क्स आते हैं, लेकिन इस बार उसके बहुत ही अच्छे मार्क्स आए. तो मैं टीचर और सर को थैंक्यू बोलना चाहती हूँ. ठीक है. इसका नेक्स्ट में 71 आए. और कौन कौन है उनके टीचर? कौन है उनके टीचर? नहीं नहीं टीचर है लेडीज. मोतीना टीचर है. कौन है मोतीना टीचर? कहाँ है? हाँ. अब देखो अपने माँ बाप को इतना भी पता नहीं टीचर कौन है. ओके. सभी टीचर को थैंक यू बोलना चाहती हूँ और खास करके मैथ्स के और साइंस के टीचर को, क्योंकि मेरी बेबी के मैथ्स में 71 आए और साइंस में 77 आए. इसलिए मैं दोनों टीचर को भी बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहती हूँ. वेरी गुड. ये दे थैंक यू से नहीं चलेगा. ओके. पास आने किसी और क्वेश्चन है? टीचर मैम यू हैव टू आस्क समथिंग ऑन बिहाफ ऑफ योर स्टूडेंट्स. गवर्नमेंट एग्जाम है, सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड है वो. सब टीचर्स का एक एक क्वेश्चन पूछना जरूरी है. एसएससी भी एक एग्जाम है, सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड बोलते हैं इसको. इसमें बहुत सारे कैडर आते हैं, कस्टम्स एंड एक्साइज देखेंगे. फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूँ, कस्टम्स एंड सेंट्रल एक्साइज और बहुत सारे कैडर्स हैं, एसएससी में. अस्सलाम वालेकुम. या थोड़ो गुजराती में बोलिश में सर. हाँ समझी शकशो. तो मैं एक सादी भाषा है, बे वस्तु ऊपर अपने जो फोकस है यहाँ के कॉमर्स है साइंस पे. खास हमें अत्यारे जे छे कि जे विद्यार्थी गणित अने विज्ञान में नबड़ा है एना माटे नी बात थोड़ी अहीं रही गई. तो अत्यारे जे आर्ट्स जे फैकल्टी जे छे अथवा तो आर्ट्स जे विद्या शाखा छे एना माटे पण घणा बधा स्कोप छे. तो हूँ साहेब ने विनती करूँ कि एना माटे शुं शुं करी शकाय. आर्ट्स सोशियोलॉजी, हिंदी लिटरेचर, इंग्लिश लिटरेचर, साइकोलॉजी, लिबरल स्टडीज, ये सब पढ़ने वाले स्टूडेंट्स पहला रूट एडवोकेट बन सकते हैं एलएलबी करके. एलएलबी 3 साल के बाद फिर 3 साल का प्रोग्राम है, ठीक है. एलएलबी करके एडवोकेट बन सकते हैं. फिर उसके अलावा आर्ट्स के सब स्टूडेंट्स ये सब एग्जाम दे सकते हैं. ये सब एग्जाम के लिए एलिजिबल है, गवर्नमेंट सेक्टर के, प्राइवेट सेक्टर के. उसके अलावा एजुकेशन में अगर आप बीए साइकोलॉजी पढ़ते हो, बीए हिस्ट्री पढ़ते हो, तो पीजी आप एमए साइकोलॉजी, एमए हिस्ट्री, एमए सोशियोलॉजी, एमए एंथ्रोपोलॉजी, ये सब बहुत सारे कोर्सेज हैं. ये सब करके प्रोफेसर भी बन सकते हो. अब साइकोलॉजी का बहुत डिमांड है. बीए साइकोलॉजी कर लिया, एमए साइकोलॉजी कर लिया, उसके बाद
काउंसलिंग का एक प्रोग्राम है अच्छे इंस्टीट्यूट में, अगर आप लोग वो प्रोग्राम भी कर लिया तो मार्केट में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के बहुत डिमांड है, समझ लो साल का महीने का मिनिमम 50-60,000 से आपकी सैलरी का शुरुआत हो जाएगा। सर एक बीजी मारे बात करें, आज वाली विद्यार्थी ये हम समझे कि आर्ट्स कोई भणता नहीं, अच्छा तो एनी पर पण फोकस करवो जोईए कि जेरे गणित अने विज्ञान वाला जे विद्यार्थीओ जे नक्की लई शकता एवा विद्यार्थीओ साइकोलॉजी इतिहास आ विषय लई अने गवर्नमेंट जे जॉब छे कॉम्पिटिटिव जे एग्जाम छे एनी अंदर सारामां सारो परफॉर्मन्स करी शके। अब लोगों का ऐसा जो माइंड बन गया है कि इंजीनियरिंग पढ़ेगा तो भी अच्छा है, अब आप लोगों को एग्जाम बता देते एग्जाम्पल बता देता हूँ। हर साल हम जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं ये मुद्दे को रिलेटेड है, गवर्नमेंट का जो हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं ये मुद्दे को रिलेटेड है। हर साल पूरे इंडिया में 12 लाख इंजीनियर पास आउट हो रहे हैं, 12 लाख इंजीनियर्स पास आउट हो रहे हैं, मतलब पास करके निकल रहे हैं, उसमें से नौकरी कितने इंजीनियर्स को मिलता होगा अंदाजन? इंजीनियरिंग करते ही बाकी 7 लाख इंजीनियर्स बच जाते हैं। अब इंजीनियर्स को 2 साल बाद अगर उसको 2 साल तक नौकरी नहीं मिलती है तो वो अनएम्प्लॉयबल हो जाता है, मीनिंग कंपनीज फ्रेश पास आउट हुआ इंजीनियर को प्रिफर करते हैं 2 साल पहले पास आउट किया हुआ बंदे को प्रिफर नहीं करते हैं। इसके लिए इनका कहना यह है आर्ट्स एंड साइंस में भी बहुत सारे ऑप्शन है, ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, ज्यादा पैसा खर्चा करने की जरूरत नहीं है, ऑप्शंस पूरे अवेलेबल है। जीपीएससी, आईएएस, आईएफएस, आईपीएस, आईएएस, आईआरएस, यूपीएससी, एसएससी सब अपेयर हो सकते हैं आप आर्ट्स एंड साइंस। आर्ट्स मीनिंग बीए हिस्ट्री, बीए हिंदी, बीए संस्कृत, बीए साइकोलॉजी, बीए सोशियोलॉजी, बीए एंथ्रोपोलॉजी, बीए पॉलिटिकल साइंस, बीए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, बहुत डोमेन्स अवेलेबल है, अच्छी इंस्टीट्यूट में ज्वाइन कर लो, इत्मीनान से एग्जाम की तैयारी करो तो आप लोग क्लियर हो जाओगे। आसान तरीका है बिल्कुल, 28 अगर तैयारी करते करते पीजी कर लो, खर्चा भी ज्यादा नहीं है, एमए कर लो, एमए करने के बाद स्लेट नेट जैसे एग्जाम्स देके बीएड जॉब करके एक टीचिंग प्रोफेशन में ज्वाइन कर लो, सेफ है, सेफ, जल्दी नौकरी मिल जाएगी, खर्चा कम और पगार भी इक्वल इन द मार्केट। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन सर। वो जिन्हें फाइनेंशियल फैमिली से बिल्कुल अच्छी नहीं होती तो वो ज़्यादा पढ़ सके फ्री, तो वो लोग क्या करते हैं 12th में छोटे मोटे जॉब कर लेते या आजूबाजू के दुकान में काम कर लेते वगैरह कुछ, तो उनको शॉर्ट टर्म इनकम मिलना शुरू हो जाती है, उनको लॉन्ग टर्म गोल को भूल जाते हैं, अरे उनको पैसा दिख जाता है बट उनको पता नहीं होता कि ये पैसा से उनकी पूरी जिंदगी नहीं निकलेगी, तो खास वो अब उस पर अब कुछ जॉब करो तो भाई शॉर्ट टर्म आप जॉब करो उसके लिए नहीं, बट आपका लॉन्ग टर्म आप मत बोलो जो गोल है वो मत बोलो, उसके लिए आप क्या उसको एडवाइस देना चाहोगे? फैमिली में फादर नहीं है, राइट, हो सकता है, तो तब वो लड़के को भले आप कोई नौकरी में ज्वाइन करा दो लेकिन उसका माइंडसेट ऐसा बनाओ बेटा नौकरी में भले तो कर रहा है, करेस्पॉन्डेंस डिस्टेंस लर्निंग करके एक मॉडल है पूरे यूनिवर्सिटीज में है, गुजरात यूनिवर्सिटी में है, इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी में है, जेएनयू में है, मद्रास यूनिवर्सिटी में है, सब जगह कोर्सेस अवेलेबल है, घर बैठे बैठे वो ग्रेजुएट बन सकता है, तो खाली उसको अपने रोज का जो रूटीन के अलावा 2-3 घंटे निकालना पड़ेगा पढ़ने के लिए। अगर ग्रेजुएट बन जाएगा
और उसके बाद उसको ये एग्जाम सब दे सकता है, लेकिन उसका माइंड सेट रेडी करना क्या हो जाता है। बच्चे जब नौकरी में ज्वाइन कर लेते हैं, पैसा देखना शुरू कर देते हैं, पढ़ाई का फोकस चले जाता है, कच्चे करने की आदत हो जाती है, गाड़ी लेगा, रात में घूमेगा, दोस्तों के साथ घूमेगा, लेकिन उसका फोकस अगर है मुझे इसमें से कोई एक चीज़ में बड़ा बनना है, तो वो बच्चे ज़रूर है। आपको ढिगला एग्जाम्पल्स में बताऊंगा, पूरी रात एक कंपनी का सिक्योरिटी गार्ड का काम करके आईएएस पास किया हुआ मेरा दोस्त का एग्जाम्पल आप लोगों को बताऊंगा। ऐसे भी लोग हैं, पूरी रात सिक्योरिटी गार्ड, दिन में कॉलेज और आईएएस की तैयारी, टफ, बहुत टफ लाइफ, लेकिन कामयाब हुआ, राइट, हो गया आंसर, राइट। तो अगर टेंथ में ही आपके बच्चे को नौकरी में लगा देना है आपको, जरूरी है, मजबूरी है, फाइनेंशियल कंडीशंस खराब है, तो ट्वेल्थ के लिए NIOS करके एक ऑप्शन है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग, इसमें डायरेक्ट ट्वेल्थ स्टैंडर्ड एग्जाम दे सकता है आपका बच्चा घर बैठे बैठे पढ़ के। इसका ब्रांच नसीब से अपने कैंपस पास में ये सारा भाई का आपने देखा होगा, आपने वहीं पे है, वहां जाके आप भर्ती होके टेंथ के बाद भी आप नौकरी में ज्वाइन करा देना बच्चे को, लेकिन पढ़ाई उसकी चालू रखना है। तो NIOS में टेंथ और ट्वेल्थ दोनों एग्जाम डायरेक्ट दे सकते हैं, स्कूल भेजे बगैर। यस वो मैं आंसर दियो बस। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। टेंथ के बाद जो स्टूडेंट्स और पेरेंट्स हैं उनको सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन ये होता है कि टेंथ के बाद हम लोग को कैसे पता चले कि हमें साइंस में जाना है, कॉमर्स में जाना है, आर्ट्स में जाना है, तो इस बच्चे को हमारे कौन सी लाइन में भेजना है, वो कैसे डिसाइड करें? वो डिसाइड करने के लिए आप लोगों को टेंथ में टेंथ के मार्कशीट के साथ अभी आपने इतनी सारी जो एग्जाम्स बताए BSR की है और GPSC UPSC, तो स्टूडेंट उसकी प्रिपरेशन कैसे करेंगे, प्रॉपर उसके लिए कोई क्लास ज्वाइन करना है उनको, क्योंकि अकेले तो सर्वर तो करता है जोश में, मगर वो छेक पहुंच नहीं सकते, तो वहाँ तक इनको कैसे पहुँचाना है, तो पर्टिकुलरली कोई गाइडेंस या कोई टीचर या कोई क्लासेस वगैरह में जाना पड़े ऐसा कुछ भी? 18+ 19+ आता है वो घर बैठे तैयारी कर सकता है। नंबर टू, ये सबके लिए बेस्ट ऑफ द इंस्टीट्यूट्स अवेलेबल है, बहुत लंबी लिस्ट है हर चीज के लिए। BSRB के लिए मैं अच्छे इंस्टीट्यूट सजेस्ट कर सकता हूँ, सिविल सर्विसेज IAS IPS के लिए कर सकता हूँ। इंस्टीट्यूट जरूरी है इसलिए कि आपको माहौल मिलेगा, माहौल मिलेगा, आपके बच्चे की तरह तैयारी करने वाले 10 बच्चे वहाँ पे आएंगे, ब्रेनस्टॉर्मिंग होएगा, डिस्कशन होएगा, तो माहौल हो जाएगा। फीस बहुत ज़्यादा नहीं है, जब हम बड़ा सेमिनार करेंगे इसको भी कवर करेंगे। मैडम बाद में आगे बार पास हो जाए फिर आगे पढ़ाई नहीं करनी, हम जब कहते हैं कि बातें काम करो ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, तो बाद में पास करना ही क्या है, क्यों कहती बच्चे हैं ज़्यादातर उनके लिए कुछ सलाह? करीब कोर्सेस है, छोटे बहुत फैशन डिजाइन कोर्सेस है, एम्ब्रॉयडरी के प्रोग्राम्स हैं, 1 ईयर डिप्लोमा प्रोग्राम बहुत सारे हैं, ठीक है, तो इस तरह के महिला सब देखी होके आ जाओ एक दिन, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दूसरी बातों में भी बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, सिर्फ जरूरी है कि स्टूडेंट्स इसके अंदर ही करियर करें, अमुक स्टूडेंट स्पोर्ट्स में है या अलग दूसरी कोई भी ऐसी एक्टिविटी देते जिसमें वो बहुत ज़्यादा टैलेंट बताते हैं, लेकिन उनको कोई स्कोप नहीं पता कि हम आगे क्या करें, तो उसके लिए कुछ गाइडलाइन स्पोर्ट्स बताया और क्या है, और जैसे मैं बेसबॉल शॉकिंग काम आप देखें ना, क्राफ्ट्स के अंदर अलग अलग क्रिएटिव बनाते हैं, या तो कुछ डेकोरेट करने देते हैं तो वो अपने हिसाब से ही डेकोरेट करते हैं, हमको मुझे बोलना भी नहीं पड़ता, तो उस लाइन में भी अगर वो आगे जाना चाहे तो स्पोर्ट्स एंड न्यूट्रिशन करके एक प्रोग्राम है वो करके स्पोर्ट्समैन के साथ, क्योंकि उसमें स्पोर्ट्स के साथ स्पोर्ट्स का कोच कैसा बनना है, ट्रेनर कैसा बनना है सिखाते हैं, और स्पोर्ट्स में क्या क्या खाना है, किस तरह का डाइट मेंटेन करना है, न्यूट्रिशन बोलते हैं स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन, वो भी पढ़ाते हैं, वो प्रोग्राम में उसको ज्वाइन करा सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद BBED बोलते हैं उसको, बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन एंड न्यूट्रिशन,
बहुत सारे गुजरात में कम है, बाकी अदर स्टेट्स में बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत अच्छा है। फिजिकल डायरेक्टर लेते हैं डायरेक्ट 40-50 हज़ार रुपये पगार में। अब दूसरा आर्ट्स एंड क्राफ्ट वालों को बाकी कोर्सेस करते करते वो सब हॉबीज है। दो चीज़ रखना है कि प्रोफेशन हॉबी, प्रोफेशन जो है हमारी रोजी रोटी है, खाने के लिए अपने परिवार के लिए अपने बच्चों के लिए कमाते हैं उसको प्रोफेशन बोलते हैं। हॉबी क्या है, मुझे मेहंदी बनाना आता है, मुझे खिचड़ी बनाना आता है, मैं 10 लोगों की पुलाव बना सकती हूँ, ये हॉबी है। अब ये हॉबी को बिजनेस में कैसा बदलना वो एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको धीरे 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 डेवलप करना, लेकिन मेन स्ट्रीम एक प्रोफेशन आपको रखना जरूरी है। हॉबी सेकेंडरी है, गाड़ी की स्टेपनी जैसी है, स्पेयर व्हील जैसा रखते हैं ना, पंचर हो गई तो स्टेपनी, उस तरह प्रोफेशनली कोई प्रॉब्लम आता है तो हॉबी। बहुत सारे लोग कोरोना में होम किचन शुरू कर दिया क्योंकि बहुत सारे लोगों की नौकरी चली गई तो उनको बनाना आता था खाना, अच्छा खाना बनाते हैं तो होम किचन बना के घर से सप्लाई करना शुरू कर। सो प्रोफेशन एंड हॉबी आर टू थिंग्स, सो प्रोफेशन का मेन फोकस, हॉबी का एडिशनल फोकस करके साथ में रखे ताकि वो कभी काम आए। हॉबी रिलैक्सेशन के लिए है। काफी सारे ऑप्शंस आपने बताए हैं यहाँ पर गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर्स के, मुझे एक इसमें तो थोड़ा ज्यादा अपील कर रहा है वो है आर्मी नेवी और एयरफोर्स। सर जैसे रुबीना उन्होंने कहा कि जो बच्चे ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटी में या फिजिकली फिट है और हाई बॉडी माशाल्लाह है, जो थोड़ा एडवेंचरस टाइप के बच्चे है, तो मुझे वही बात पूछनी थी, उन्होंने अपॉर्चुनिटी वही क्वेश्चन किया कि ऐसे बच्चों को सपोज कि हम अगर गाइड करना चाहे कि भाई आप एयरफोर्स है नेवी है और इस तरह के जो ऑप्शन है वहाँ अच्छे से आप जा सकते हो, तो एक मेरा सवाल ये है कि इसमें जॉब टेन्योर वो बंदा खुद डिसाइड कर सकता है, और अगर सपोज कि उसने डिसाइड कर लिया कि मुझे 15 साल के लिए जाना है या 7 ईयर्स व्हाटएवर ईयर्स ही चूज फॉर, फिर उसके बाद छोड़ने के बाद में जब वो वापस आएगा तो गवर्नमेंट क्या उसको कोई मॉनिटरी कंसीडरेंट देगी, और जैसे रिटायरमेंट है या फिर उसके बाद में पेंशन वगैरह है वो ऑप्शंस अवेलेबल है या नहीं है, मैं ये जानना चाहता हूं। मैं रिक्रूट होने में सेलेक्ट हो जाएगा पुलिस में कांस्टेबल लेवल में, अगर ऑफिसर लेवल में उसको जाना है तो उसको एग्जाम वहाँ पे साइकोमेट्रिक एनालिटिकल सब टेस्ट होता है, फिर SSP करके एक इंटरव्यू है, 3 दिन का इंटरव्यू है, हम आर्मी नेवी एयरफोर्स का पूरा कवर करेंगे, 3 दिन का SSB इंटरव्यू है, सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड, वो इंटरव्यू देना पड़े, बैंगलोर में चलता है, गुड़गांव में चलता है, लखनऊ में चलता है, ऑब्जर्व करना पड़े पड़ता है, उसके बाद सिलेक्शन होता है। अब बाहर निकलना डिसाइड करना अपने पे है, सोल्जर मिनिमम 12 साल काम करना जरूरी है, सोल्जर सिपाही एंट्री, ऑफिसर मिनिमम 7 ईयर्स, उसके बाद आपके ऑप्शन है कि 12 साल में आप छोड़ के आ सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करोगे, 12 साल में आपको एक बार नोटिस आएगी क्या डू यू वांट टू कंटिन्यू और नॉट, उसे यस आई डू वांट टू कंटिन्यू, फिर आप लेफ्टिनेंट कर्नल कर्नल लेवल में बाहर आओगे, 12 साल में आप कैप्टन बन के बाहर निकलोगे, फिर लेफ्टिनेंट कर्नल के बाद आप कंटिन्यू कर लोगे तो फिर आप जाओगे ब्रिगेडियर मेजर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल के पोजिशन पर, ऑफिसर एंट्री में, सोल्जर कभी ऑफिसर नहीं बन सकता, राइट। सो आप रही बात पेंशन की, यस कोई भी लेवल में वो आए बाहर उसको पेंशन मिलेगी, अनलेस एंड अदरवाइज उसको क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन हो, उसको उसके कुछ कार्रवाई करके उसको निकाला गया तो उसको पेंशन मिलेगी। अगर बच्चा कॉमर्स में होशियार है MCA BCA करता है अगर IIM में जाना तो उसके लिए क्या होगा? पहले काम बन सकता है, मास्टर्स इन फाइनेंशियल प्रोफेशन बन सकता है, फाइनेंशियल ऑडिटर बन सकता है, कंपनी सेक्रेटरी बन सकता है, ये सबके एग्जाम्स हैं, टफ एग्जाम्स हैं। उसके बाद BCA MCA करके अगर IIM में जाना है तो उसके लिए अलग एग्जाम होता है, उसके लिए अलग एग्जाम होता है, गेट बोलते हैं उसको,
गेट गेट का एग्जाम देके और ऑल इंडिया रैंकिंग जी मैट गेट अलग हर यूनिवर्सिटी का अलग अलग एग्जाम है नीट हो कैट है गेट है और स्टाइपेंड के प्रोग्राम बहुत सारे हैं एग्जाम देके उसमें से प्रायोरिटी में लिस्ट में बनता है अब इस बार का आईटी का रिजल्ट निकला 99.996 जेईई वाले स्कोर कंपटीशन बहुत बढ़ गया है सबके लिए आपके ऑर्गेनाइजेशंस ने यूनिवर्सिटीज ने एक स्लैब रख दिया कि ये एग्जाम आप क्लियर करो आप राइट तो भाई आंसर क्या प्रश्न માની લો કે કોઈ બાળકને જીપીએસસી ને યુપીએસસી ક્લિયર કરવું છે તેના માટેની પ્રોસેસ શું છે તો ટાઈમ્સ ઓફ ઇન્ડિયા રોજના સમાચાર ઓર ઇસ તરહ કે ન્યૂઝપેપર્સ આતે હૈ સેક્ટર કે વો દેખના હોગા ઠીક હૈ ઓર દૂસરા જીપીએસસી કે લિયે યુપીએસસી જીપીએસસી કા દોનો પે વેબસાઇટ્સ હૈ યુપીએસસી ઓફ ઇન્ડિયા જીપીએસસી ઓફ ગુજરાત उसमें जाओगे एग्जाम कब है कौन सा लेवल का एग्जाम है कब है तैयारी कैसा करना है वो एक एक लेवल का अलग अलग तैयारी है तब हम कौन सा कोर्स करेंगे हम कौन से लेकर इंशाल्लाह ये सब आप पे डिपेंड करता है सर मैंने इनिशिएटिव ले पाऊंगा आपको माँ बाप के साथ कोऑर्डिनेट करके मुझे बुलाना है खाली क्योंकि मुझे तीन चार दिन पहले बताया પ્રેક્ટિકલ હોય છે ત્યારે બાળકો એટલા સ્કૂલમાં આવે છે પ્રેક્ટિકલ કમ્પ્યુટર પર બેસમાં જે કઈ બી શીખવાડતા હોય છે એના પર તો કમ્પ્યુટરના અંદર આગળ એ લોકો પોતાનું ફ્યુચર કઈ રીતે બનાવી શકે કોમ્પ્યુટર અને મોબાઈલમાં बच्चे ड्रॉप आउट हो रहे हैं कल के बाद लड़कियाँ उसके लिए तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन है मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ आप लोगों को डिसीजन लेना है ठीक है और मतलब आप सही यू आर द बेस्ट जज आप माँ बाप हैं मैं आपको उसमें कुछ बोल नहीं सकता हूँ लेकिन बच्ची को किसी पे डिपेंडेबल मत बनाओ एक टाइम ऐसा आया कि उसको अकेला रहना पड़े जीना पड़े तो उसके लिए थोड़ा बहुत इंडिपेंडेंट वो रह सके ऐसा उसको थोड़ा बहुत तैयारी करके शादी करा के ये मेरा एडवाइस है ठीक है लेकिन इसके ऊपर आप पे डिपेंड करता है कि आप और माँ बाप पे जो आते बेस्ट है नंबर टू क्वेश्चन कंप्यूटर रिलेटेड बच्चे जो इंटरेस्ट लेते हैं उनके लिए हार्डवेयर के कोर्सेस हैं IISc करके प्रोग्राम है प्योरली हार्डवेयर सिखाता है और सॉफ्टवेयर में भी आज की तारीख में कंप्यूटर में कोई भी पढ़ सकता है प्रोग्रामिंग पाइथन है सी है सी प्लस प्लस है ऑरेकल है कोई भी पढ़ सकता है खाली लॉजिक ज़रूरत है उसको लॉजिक की ज़रूरत है कंप्यूटर कोई भी उम्र में कोई भी सीख सकता है बहुत सारे कोर्सेस हैं हार्डवेयर है सॉफ्टवेयर है हाँ इंजीनियर होने के बाद सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग करेगा तो एडवांटेज नौकरी मिलेगा ये तो कम अब हार्डवेयर में आ गया मोबाइल लैपटॉप रिपेयरिंग ये सब के बहुत सारे कोर्सेस गवर्नमेंट के चल रहे हैं अभी आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ गवर्नमेंट बहुत सारे कोर्सेस चला रही है फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल फ्री लेकिन कोई भर्ती नहीं हो रहा है अवेयरनेस ही है जैसे मैडम पूछे कंप्यूटर हार्डवेयर का ट्रेनिंग बहुत सारे टूल रूम ऑपरेटर इंडो जर्मन टूल रूम करके एक जगह है गवर्नमेंट की है वो सिखाते हैं तुरंत नौकरी मिलती है अब ये सब चीजों की जानकारी कैसा मिलेगी एक आप लोगों को न्यूज़पेपर पढ़ना होगा
सबकी जानकारी न्यूज़पेपर में आती है। हम हजारों रुपए पाए में खर्चा करते हैं, तरी चाहिए तरी, तरी नहीं है तो मर जाएगा, इतनी सारी तरी चाहिए। पेरेंट्स पेरेंट्स आप बताओ पहले मतलब ये लड़की को तो और जैसे जैसे क्या लगा बेटा आपको? और ऐसा नहीं बोलो क्या सीखा आपने? पाँच मिनट बैठो, पाँच मिनट प्लीज। किसी और को फीडबैक शेयर करना है? प्रोग्राम कैसा लगा है? शॉर्ट एंड स्वीट। प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा क्योंकि नॉलेज जानने मिला, मेरे लड़कियों के लड़का हर किसी को उनके लिए सब जानकारी करना बहुत जरूरी है कि किसको क्या करना है, आगे फ्यूचर में कैसे बनना है, बहुत अच्छा था। और मैं चाहूँगी कि नेक्स्ट टाइम ये सेमिनार ठीक से हो। थैंक यू वेरी मच। अब सबसे सब पेरेंट्स को एक लास्ट रिक्वेस्ट है, अपने बच्चों के लिए दुआ करो, बहुत पावरफुल दुआ है। रब्बना हब लना मिन अज़्वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अय्युन वाज़अलना लिल्मुत्तक़ीना इमामा। ये रोज़ पढ़ो, हर रोज़ पढ़ो, आपके बच्चे 100% कामयाब होंगे। बहुत पावरफुल दुआ है। इंशाल्लाह आपके बच्चे नहीं, उनके बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे, उनकी दुआ है। ये कुरान की दुआ है, उसको पढ़ो। माँ बाप के दुआ के अलावा बच्चों के लिए कोई पावरफुल चीज़ नहीं है दुनिया में। कोई भी आके एडवाइस दे दे, कोई भी आके बता दे, कोई भी बोल दे मौलाना मुख्तार के लिए, लेकिन माँ बाप की दुआ इज द स्ट्रॉन्गेस्ट पावर फॉर द चाइल्ड। ये दुआ खास याद रखो, ये बहुत पावरफुल दुआ है। हर नमाज के बाद मांगो, इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। ज़्यादा सलाम करें। हाथ पकड़ी ने स्वप्न ने साकार करता शीख्या। थैंक यू सो मच सर। फरी सबसे पहला तो मैनेजमेंट ट्रस्ट नो बिशापुर मुनिपुरी सर सोसाइटी ना प्रेसिडेंट मिस्टर मोहम्मद इस्लाम प्रेसिडेंट साहब नो हूँ आभार मानु छू के जिमने आटलो सारो कार्यक्रम आयोजन करियो ने अपना ओरिएंटल हायर सेकेंडरी ना आचार्य जिमने आखा कार्यक्रम ने लीड लेने आटलो सक्सेसफुल बनावियो ने आ कार्यक्रम पाछळ जितना शिक्षक टैलेंटेड हार्ड वर्किंग टीचर्स छे બોલીએ મેં ખબર છે 5-10 મિનિટ 15 મિનિટ બોલવું કેટલું અઘરું પડે, અમે 2 કલાક સુધી સતત નોન સ્ટોપ તમને જે સલાહ સૂચનો એડવાઇસ આપી છે એટલા માટે હું ફરીથી આપણે વિશેષ વિશાલની સેશનનો એક વાર જોરદાર તાળીઓથી આપણે પ્રસ્વાદન કરીએ। થેન્ક યુ સો મચ સર, એટલે મને અભ્યાસ કરવાનો બાળકોનો આટલું સારું કરતો છે। લેકર આયા હું પેગામ આપણી, લેકર આયા હું પેગામ આપણી, જાને कब ये बात होगी, जाने कब ये बात होगी, घड़ी तो घड़ी का साथ है, जाने कब फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच।